أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم معزز سامعین و ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں آپ کا میزبان محمد ادریس پروگرام سب رنگ دے نال تواڈے نال حاضر ہاں جی تواڈی خدمت وچ ਔਰ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸਭ ਰੰਗ ਤੁਸੀਂ ਹਰ ਐਤਵਾਰ ਨੂੰ ਸੁਣਦੇ ਹੋ ਜਿੰਨਾ ਬਸੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਮੁਖਾਤਬ ਹਾਂ ਬਰੀ ਗ੍ਰੇਟਰ ਮੈਨਚੈਸਟਰ ਤੋਂ ਅਜਿਹਾ ਸਲਾਮ ਵਿਸ਼ਿਆਰ ਦੇ ਸਟੂਡੀਓ ਤੋਂ ਔਰ ਹੁਣ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਜੀ 5 ਵਜੇ ਤੱਕ ਯਾਨੀ ਕਿ 3 ਘੰਟੇ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਦੇ ਨਾਲ ਰਹਾਂਗੇ ਅਤੇ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਦੇ ਸੰਗ ਸੰਗ ਚੱਲਾਂਗੇ ਉਮੀਦ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਜਨਾਬ ਵੀਕਐਂਡ ਅੱਛਾ ਗੁਜ਼ਰਿਆ ਹੋਣਾ ਔਰ ਅੱਜ ਦਾ ਐਤਵਾਰ ਦਾ ਦਿਨ ਹੈ ਔਰ ਫਿਰ ਕੱਲ੍ਹ ਬੈਂਕ ਹਾਲੀਡੇ ਵੀ ਹੈ ਔਰ ਇਹ ਲੌਂਗ ਵੀਕਐਂਡ ਹੋ ਗਿਆ ਤੁਹਾਡਾ ਔਰ ਲੀ ਲੌਂਗ ਵੀਕਐਂਡ ਤੁਸੀਂ ਜੀ ਹਾਂ ਇਫਤਾ ਆਪਣਾ ਰੋਜ਼ੇ ਦੇ ਨਾਲ ਇੰਜੋਏ ਕਰਦੇ ਹੋਣੇ ਅੱਜ ਜਨਾਬ ਤੁਹਾਡਾ ਰੋਜ਼ਾ ਹੈ 21 ਹਾਂ ਜੀ ਅਤੇ ਕੁਝ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਭੈਣ ਭਰਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਹੈਗਾ 20 ਹਾਂ ਰੋਜ਼ਾ ਜੀ ਔਰ ਗੁਜ਼ਰ ਗਏ ਜੀ ਦੂਸਰਾ ਅਸ਼ਰਾ ਵੀ ਅੱਜ ਤਕਰੀਬਨ ਕੁਝਾਂ ਦਾ ਜੀ ਗੁਜ਼ਰ ਗਿਆ ਅਤੇ ਕੁਝਾਂ ਦਾ ਬਸ ਨਜ਼ਦੀਕ ਹੈਗਾ ਔਰ ਉਮੀਦ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਅਸ਼ਰੇ ਦੀਆਂ ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਬਰਕਤਾਂ ਹੈ ਸੀਗੀਆਂ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਸਮੇਟੀਆਂ ਹੋਣੀਆਂ ਲੇਕਿਨ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਭੁੱਲ ਜਾਂ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਭੈਣ ਸ਼ਾਜ਼ੀਆ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰਨਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਬੜਾ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਅੱਛਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਸਮੀਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰੈਗੂਲਰ ਸੁਣਦੇ ਔਰ ਸਲਾਮ ਬੀਸੀਆਰ ਨੂੰ ਸੁਣਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੋਣਾ ਕਿ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਭੈਣ ਸ਼ਾਜ਼ੀਆ ਹਮੇਸ਼ਾ ਅੱਛਾ ਜਿਹਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕਰਕੇ ਜਾਂਦੀਆਂ ਔਰ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਖਾਸ ਕਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹੋਰ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੋਰ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਰਮਜ਼ਾਨ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਔਰ ਰਮਜ਼ਾਨ ਦੇ ਇਸ ਮਹੀਨੇ 'ਚ ਉਹ ਜਨਾਬ 7 ਦਿਨ ਲਗਾਤਾਰ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ 3 ਘੰਟੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਆ ਕੇ ਪੇਸ਼ ਕਰਦੀਆਂ ਨਾ ਰਮਜ਼ਾਨ ਦੀ ਬਰਕਤਾਂ ਅਤੇ ਉਹਦੀਆਂ ਰਹਿਮਤਾਂ ਸਮੇਟਦੀਆਂ ਨੇ ਜੀ ਹਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਇਲਮ ਹੈ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਉਂਦੀਆਂ ਔਰ ਅੱਛੀ ਅੱਛੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਤੁਹਾਡੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਉਂਦੀਆਂ ਅਤੇ ਇਹ ਵੀ ਇੱਕ ਇਬਾਦਤ ਹੈਗੀ ਔਰ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹਦੀ ਜਜ਼ਾ ਦੇਵੇ ਜੀ ਔਰ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਦੀ ਬਹਾਰਾਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕਾਇਮ ਰੱਖੇ ਲਓ ਜੀ ਜਨਾਬ ਹੁਣ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਔਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਕਿ ਸਾਡੇ ਸਟੂਡੀਓ ਤੁਸੀਂ ਕਾਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਮੈਸੇਜ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਸਾਨੂੰ ਔਰ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਡਾਇਰੈਕਟ ਜੀ ਹਾਂ ਸਟੂਡੀਓ 'ਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਾਲ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨੰਬਰ ਡਾਇਲ ਜਿਹੜਾ ਕਰਨਾ ਪਏਗਾ ਉਹ ਹੈਗਾ ਜੀ 0161-221-9872 ਜੀ ਹਾਂ ਔਰ ਮਸੂਦ ਅਸੂਸਾਲ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਤੁਹਾਡਾ ਜੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਜੀ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਵਾਲੇਕੁਮ ਸਲਾਮ ਵਰਹਿਮਤੁਲਾ ਵਬਰਕਾਤੂ ਔਰ ਜਨਾਬ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਤਾਂ ਨੰਬਰ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਜੀ ਜਿਹੜਾ ਸਟੂਡੀਓ ਦਾ ਲੈਂਡਲਾਈਨ ਨੰਬਰ ਹੈ 0161-221-9872 ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਦੂਸਰਾ ਨੰਬਰ ਹੈਗਾ ਔਰ ਸਾਡਾ ਦੂਸਰਾ ਨੰਬਰ ਹੈਗਾ ਜੀ 0799-0264-144 0799-0264-144 ਜੀ ਇਹ ਵਟਸਐਪ ਦਾ ਨੰਬਰ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਵਟਸਐਪ 'ਤੇ ਕਾਲ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਮੈਸੇਜ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਹੋ ਤਾਂ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਜਨਾਬ 0044 ਨਾਲ ਮਿਲਾ ਲਓ 0044-7999-0264-144 ਅਤੇ ਡਾਇਰੈਕਟ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਸਟੂਡੀਓ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਕਾਲ ਕਰਕੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਆਪਣਾ ਕੋਈ ਮੈਸੇਜ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਸਾਡੇ ਸਮੇਂ ਤੱਕ ਆਪਣੀ ਕੋਈ
राय पहुँचाना चाहते हैं, या तुसी तुहानू लगता है जी कि तुहाडी आवाज़ बड़ी अच्छी है तो तुसी कोई नात जी हाँ कोई गुनाना गुनगुनाना चाहते हो, नात पढ़ना चाहते हो, तो सत बिस्मिल्ला फिर भी जी। और जनाब तुसी इस टाइम जिते भी हो, दुनिया के किसी भी कोने च है, को दुनिया के किसी भी हिस्से च है गे, और कितने भी तुहानू तुहाडे तक मेरी आवाज़ पहुँच रही है सलाम बीसीआर दे स्टूडियो तो, चाहे देश चो या प्रदेश चो जी हाँ, और तुहानू किसी भी प्रयाजम है कि किसी भी मुल्क है कि तुहाडे तक मेरी आवाज़ पहुँच रही है साढ़े islambcr.com के जरिए, या फिर साढ़े जनाब तुसी इत्थे लोकल है कि ग्रेटर मैनचेस्टर च बोल्टन, ब्लैकबर्न, रशडेल, ओल्डम, स्टॉकपोर्ट, चीटल, सेल, अल्टरिंगम, या फिर आस्टन अंडरलाइन है गए, और या फिर तुसी विगन अली अली साइड ते है गए, जिते भी किधरे आस आले दुआले है गए तुहाडे तक साढ़े साड़ी जिहड़ी आवाज़ पहुँच रही है जी सलाम बीसीआर दे रेडियो फ्रीकुएंसी ते मीडियम वेव 1566 ते। तो जे तुसी दुनिया के किसी होर कोने च किसी होर हिस्से च तो तुहाडे तक मेरी आवाज़ पहुँच रही है जी islambcr.com साड़ी वैबसाइट है जी, उहदे जरिए ते नाल नाल तुसी सानू यूट्यूब ते सानू ज्वाइन किया, यूट्यूब ते सानू देख रहे हो, और तुहाडे बेहद मशकूर हाँ जी, तुसी साढ़े नाल नाल हो, और जूं ही असी जनाब तुहाडी खिदमत विच हाज़र होंदे हां तो तुसी भी नाल साढ़े नाल मिल जांदे हो, और प्रोग्राम नू होर तुसी रंगा रंग बनांदे हो, अच्छा बनांदे हो, चंगा करदे हो, प्रोग्राम नू बेहतर बन करदे हो तुसी, क्योंकि तुहाडी शमूलियत जिहड़ी होंदी है वह प्रोग्राम नू चार चन्न लांदी है। और जनाब तुहानू हरुण राजा साहब तुहाडा भी बहुत शुक्रिया जी, तुसी सानू ज्वाइन कीता है और तुसी सानू वेख रहे हो, बहुत शुक्रिया तुहाडा भी। और जनाब अज तुहाडे कोल एक मैं छोटी जी गल पूछनी है, और छोटी गल ये पूछनी है ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਚੰਨ ਤੇ ਹਰ ਮਹੀਨੇ ਚੜ੍ਹਦਾ ਜੀ, ਚੰਨ ਚੰਨ ਤੇ ਹਰ ਮਹੀਨੇ ਚੜ੍ਹਦਾ, ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਦੱਸੋ ਜੀ ਕਿ ਉਹ ਕਿਹੜਾ ਚੰਨ ਹੈਗਾ ਜਿਹੜਾ ਈਦ ਈਦ ਹੀ ਚੜ੍ਹਦਾ, ਠੀਕ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਦੱਸਣਾ ਹੈ। ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜੀ ਕਿ ਤੂੰ ਤਾਂ ਈਦ ਦਾ ਚੰਨ ਹੀ ਹੋ ਗਿਆ ਯਾਰ, ਤਾਂ ਮਿਲਦਾ ਨਹੀਂ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ, ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, ਤੂੰ ਈਦ ਦਾ ਚੰਨ ਹੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਅਤੇ ਉਹ ਕਿਹੜਾ ਚੰਨ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਈਦ ਹੀ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ ਜਨਾਬ, ਬਾਕੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਏਗਾ, ਈਦ ਹੀ ਨਜ਼ਰ ਆਏਗਾ, ਉਹ ਕਿਹੜਾ ਚੰਨ ਹੈਗਾ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਣਾ ਸਾਨੂੰ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ ਹਲਕੀ ਫੁਲਕੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਜਨਾਬ, ਕੋਈ ਟੈਨਸ਼ਨ ਫਰੀ, ਅੱਜ ਸੰਡੇ ਦਾ ਦਿਨ ਹੈ ਔਰ ਛੁੱਟੀ ਦਾ ਦਿਨ ਹੈਗਾ, ਔਰ ਛੁੱਟੀ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਸਟ੍ਰੈਸ ਨੂੰ ਵੀ ਅਸੀਂ ਦਿਆਂਗੇ ਛੁੱਟੀ, ਔਰ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਐਸੀ ਗੱਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਐਸੀ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਾਂਗੇ, ਐਸਾ ਮੁਸ਼ਕਲ ਸਵਾਲ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਾਂਗੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਪੂਰਾ ਦਿਨ ਸੋਚਦੇ ਹੀ ਰਹੋ ਔਰ ਤਿੰਨ ਘੰਟੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਨਿਕਲ ਜਾਂ, ਕਿ ਇਹਦਾ ਜਵਾਬ ਕਿਹਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਇਹ ਹੀ ਪੁੱਛ ਰਿਹਾ ਜੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਦੱਸ ਦਿਓ ਸਾਨੂੰ ਬਰਾਏ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰਕੇ ਕਿ ਉਹ ਕਿਹੜਾ ਚੰਨ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਈਦ ਨੂੰ ਹੀ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ। ਜੀ ਹਾਂ, ਔਰ ਹਰ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਦੇ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਚੰਨ ਹੁੰਦੇ ਜੀ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਚੰਨ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੇ, ਲੇਕਿਨ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਦੱਸਣਾ ਜੀ ਕਿਹੜਾ ਚੰਨ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਈਦ ਨੂੰ ਹੀ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ। ਜ਼ਰੂਰ ਜੀ ਸਾਨੂੰ ਮੈਸੇਜ ਕਰੋ, ਸਾਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕਾਲ ਕਰੋ ਔਰ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸੋ ਜੀ। ਔਰ ਤਾਰਕ ਜੀ ਸਾਹਿਬ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਤੁਹਾਡਾ ਜੀ, ਮੈਂ ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੈਰੀ ਮੱਚ। ਨੰਬਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫਿਰ ਦੱਸਦਾ ਚੱਲਾਂ ਜੀ ਕਿ 0161221982। ਜੀ ਹਾਂ, ਔਰ ਸਾਡਾ ਦੂਸਰਾ ਨੰਬਰ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਵਟਸਐਪ ਦਾ ਨੰਬਰ ਹੈ, ਅਗਰ ਦੇਸ਼ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਦੇਸ਼ 'ਚ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ UK 'ਚ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ, ਅਤੇ 0007990264144। ਜੀ ਹਾਂ, ਇਹ ਸਾਡੇ ਸਟੂਡੀਓ ਦੇ ਨੰਬਰ ਹਨ, ਡਾਇਰੈਕਟ ਕਾਲ ਕਰੋ ਜੀ, ਡਾਇਰੈਕਟ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਰਾਬਤਾ ਕਰੋ, ਔਰ ਸਾਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਣੀ ਹੈ। ਯਕੀਨ ਮੰਨੋ ਕਿ ਜਦੋਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕਾਲ ਕਰਦੇ ਸਾਡਾ ਦਿਲ ਬਾਗ ਬਾਗ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਲਓ ਜੀ ਫਿਰ ਇਹ ਉਮੀਦ ਨਾਲ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜਨਾਬ ਨੰਬਰ ਡਾਇਲ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੋਣਾ, ਔਰ
ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਟਸਐਪ ਨੰਬਰ ਫਿਰ ਦੱਸਦੇ ਹਾਂ 00447990264144 ਅਕਸਰ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਸਮੀਨ ਹੈਗੇ ਉਹ ਅਕਸਰ ਉਹ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅਕਸਰ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜਨਾਬ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨੰਬਰ ਕਮ ਦੱਸਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਚੱਲਦਾ ਲੇਕਿਨ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਹੋਰ ਕੰਮ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਗੂਗਲ ਕੋਲ ਜਾ ਕੇ ਪੁੱਛੋ ਜੀ ਸਲਾਮ ਬੀ ਸੀ ਆਰ ਦਾ ਅਤੇ ਸਲਾਮ ਬੀ ਸੀ ਆਰ ਗੂਗਲ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੈ ਜਾਏਗਾ ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਸਾਡੀ ਵੈਬਸਾਈਟ ਹੈ ਜੀ salambcr.com ਅਤੇ ਜੀ ਹਾਂ ਉਹਦੇ ਤੁਸੀਂ ਜਾਓਗੇ salambcr.com 'ਤੇ ਅਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਨਾਬ ਗੂਗਲ ਫਿਰ ਖੋਲ੍ਹ ਦੇਗਾ ਸਾਡੀ ਵੈਬਸਾਈਟ ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਹੈਗੀ ਜੀ ਔਰ ਉਹਦੇ 'ਚ ਕੰਟੈਕਟ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਸਾਡੇ ਨੰਬਰ ਵੀ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਸਾਡੇ ਤਿੰਨ ਚੈਨਲ ਹੈ ਜੀ ਕਿ ਤਿੰਨ ਚੈਨਲ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣ ਸਕਦੇ ਹੋ ਔਰ ਇਹ ਤਿੰਨ ਚੈਨਲ ਹੈਗੇ ਇੱਕ ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਹੁਣ ਲਾਈਵ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ 'ਤੇ ਲਈ ਤੁਹਾਡੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਦੂਸਰਾ ਜਨਾਬ ਜਿਹੜਾ ਦੂਸਰਾ ਨੰਬਰ ਹੈਗਾ ਉਹ ਹੈਗਾ ਜੀ ਦੂਸਰਾ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਚੈਨਲ ਹੈਗਾ ਉਹ ਹੈਗਾ ਜੀ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ 24 ਘੰਟੇ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣ ਸਕਦੇ ਹੋ ਔਰ ਤਰਜਮੇ ਔਰ ਤਫਸੀਰ ਨਾਲ ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਲਈ ਇੱਕ ਸਪੈਸ਼ਲ ਚੈਨਲ ਹੈਗਾ ਔਰ ਜਨਾਬ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਪੁਰਾਣੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਨਵੀਦ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬਾਨ ਹੈ ਜਾਂ ਅਨਵਾਰ ਬਾਈਨ ਜਾਂ ਫਿਰ ਸਾਡੀ ਸ਼ਾਜ਼ੀਆ ਪੈਨ ਹਨ ਜਾਂ ਮੈਨੂੰ ਜਾਂ ਕੋਈ ਹੋਰ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਮੀਲਾ ਗੋਹਰ ਹਨ ਕਿਸੇ ਵੀ ਹੋਰ ਤੁਹਾਡੇ ਪ੍ਰੈਜੈਂਟਰ ਜਿਹਦੇ ਸਾਡੇ ਹੈਗੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸੁਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਦੁਬਾਰਾ ਅਤੇ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਹੋਰ ਚੈਨਲ ਹੈਗੇ ਜੀ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੀਵੀਅਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਚੈਨਲ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਪੁਰਾਣੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸੁਣ ਸਕਦੇ ਹੋ ਅਤੇ ਦੇਖੋ ਜੀ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਦਾ ਦੌਰ ਹੈ ਅਤੇ ਇਹਦੇ 'ਚ ਅਸੀਂ ਜਨਾਬ ਇੱਕ ਚੈਨਲ ਤੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਿੰਨ ਚੈਨਲ ਕਰਕੇ ਦੇ ਦਿੱਤੇ ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ ਸੁਣੋ ਅਤੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹੀ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਜੀ ਕਿ ਉਹ ਸੁਣੋ ਤੁਸੀਂ ਉਦੋਂ ਜਦੋਂ ਸਾਡੇ ਲਾਈਵ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਜਦੋਂ ਲਾਈਵ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੁੰਦੇ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਲਾਈਵ ਹੀ ਸੁਣੋ ਤਦ ਹੀ ਚੰਗਾ ਲੱਗੇਗਾ ਲੇਕਿਨ ਮਰਜ਼ੀ ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਆਪਣੀ ਹੈ ਲਓ ਜੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦਾ ਆਗਾਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅਸਮਾਲ ਹੁਸਨਾ ਨਾਲ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦੇ ਜਿਹੜੇ 99 ਨਾਂ ਉਹ ਸੁਣਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਇਹ ਜਨਾਬ ਸਾਨੂੰ ਸੁਣਾ ਰਹੇ مالك الملك ذو الجلال والإكرام
الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد المخلوقات كسيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك ذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون लो जी एक बार फिर तुहानू कहने अपने प्रोग्राम च खुश आमदेद जी मोस्ट वेलकम जी आया नू जिथे भी तुसी है के और सानू सलाम बीसीआर नू तुसी जॉइन किया जी ते तुहाडे कोलों एक गल पुछी सी कि तुसी ए दसना है कि केड़ा चन हैगा जिहड़ा कि ईद ईद नू चढ़दा ते सानू जनाब मैसेज किया है पाकिस्तान तू मैसेज कर रही हैं जी हेरा जी हाँ हेरा तुसी मैसेज किया वह कहते हैं जी कि ईद ईद तो चन एक ही चढ़ता है और वह मेरे हसबेंड है जेडे कि दुबई च कम करते और कहते जी कि हर साल जड़ा ना वो ईद ईद साढ़े आते हैं तो साढ़ा चन तो वही ईद ईद चढ़ता है तो साड़ी फिर खुशी जी है कि दुबाला हो जाती ईद ही और थैंक यू कहें जी उन्हों का थैंक यू करते हैं तो कहें जी हूँ भी तैयारी कर रहे हैं और कहें जी एक प्रोग्राम भी सुन रहे दुबई चौड़ा और ना उन्होंने जी एजाज़ शाह जी हाँ कहते जी एजाज़ शाह ना उन्होंने और कहें जी एक प्रोग्राम सुन रहे हैं और उन्होंने कोई चंगी जी नात सुना दो और बहुत शुक्रिया जी हीरा जी तुसी मैसेज किया और तुसी कह रहे जी कि एजाज शाह साहब बहुत शुक्रिया जी तुसी प्रोग्राम सुनने पे दुबई च बह के और दूसरी सब तो अच्छी गल है जी कि तुसी हर साल दे साल तुसी अपनी फैमिली जाके ईद मनांदे हो और कहते जी कि ये दोबारा मैसेज किया उन्हें कहते जी कि एक छोटी इतनी वड्डी ईद भी वो घर ही अकमा करते हैं साढ़े नाल ते चलें जी बड़ी अच्छी गल है कि इस खुशी के मौके पर वो तुहाडे नाल आउंदे और चक्कर ला लेंदे ते चलो तुहाडी असी जनाब मैसेज असी पहुँचा दिता है साढ़े सामने तो कहते जी कि जरा चन है ईद और तुहाडे जनाब एजाज शाह साहब तुहाडे शोहर साहब हैं चलो जी थैंक यू जी तुसी शेयर किया साढ़े नाल ते बहुत शुक्रिया तुहाडा एक तो प्रोग्राम शिरकत करन दा मैसेज करन दा ते जरूर तुहाडे लई मैं चंगी जी एक नात सुनांगा थोड़ी देर च तुसी प्रोग्राम सुनते रहो साढ़े नाल रहो तो जनाब दसो ये तुसी कि तुहाडा रमज़ान किंज जा रहा है साढ़े तो इत्थे है कि जी यूके दा ते वेदर जड़ा बड़ा ठंडा ठंडा होया है इस टाइम टेंपरेचर जो है कि वो 11-12 दा है और सानू हीटर ऑन करने पैंदे लेकिन तुसी ऐ ते सुन के तुहानू होर गर्मी अगर तुसी पाकिस्तान या जी हाँ ऐसे इलाके चो कि जिहड़े कि मिडल ईस्ट ते उत्थे सख्त गर्मी हो रही है इस टाइम और लेकिन कल क्योंकि बारिश हुई साढ़े देश भी बारिश हुई कल वो मौसम थोड़ा जहा खुशगवार हो गया होना
लेकिन है कि गर्मी काफ़ी हो रही है तो तुम हीटर का ना सुन के जो कि हीटिंग असी ऑन की हीटर का ना सुन के तुम होर गर्मी लग पी होनी। लेकिन कल देखो नहीं जी फिर कल थोड़े ओले पै रहे थे जनाब थोड़े ओले पै रहे थे सानू ऑलरेडी ठंड सी तो होर ठंड फील हो रही थी। अच्छा ए देखो ना थोड़े जहनी नफसियाती तौर पर तुम्हें जनाब ये असर होंगे है कि जो तुम बर्फ वेखते तो वेख के तुम अंदर हीटर से बैठे हो लेकिन तुम जो बर्फ वेख रहे हो तो सामने बर्फ पड़ी होंगी तो तुम वैसे ही ठंड लगना शुरू हो जाती है। एन जी जब तुम किधरे वेखते जी टम्परेचर 50 चल रहा सूरज बड़ी आब उताब नाल चमक रहा तो तुहानू इंज फील होना शुरू हो जाता कि जैसे तुहानू ही गर्मी लग रही। तो जो ऐसी चीज़ा होंगे ना उदू असी अपना देख सकते हैं असी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि साढ़े जड़े माहौल या साढ़े अमल अमाल या बाकी साड़ी सोच का कितना असर हों हथ हों और साड़ी सोच का कितना असर रसूख वो शामिल होंगे कि जड़ा कि साढ़े नफसियात का समझ लो कि जो असी किसी चीज़ का बारे च सोचते हैं या ख्याल करते हैं ठीक है ते उहदे लई तवज्जो करदे आ ठीक है उह साडे ज़हन च इक नक्शा बन जांदा है इक हाला जिहा बन जांदा है। ते असीं उहनूं फील करना शुरू हो जांदे आ। लो जी असीं जनाब मैं उस दिन फरमाइश कर रहे सी जनाब हाँ जी यूनिस साहब जी हाँ प्रोग्राम रेगुलर सुनते हैं अपना अनवर भाई का तो सुन रहे कह रहे थे उन्होंने फरमाइश कर रहे थी जग फकीरा जाग दी और जग फकीरा जाग जनाब शबाना और दी सुन आवाज़ सुनना चाहते सो लो जी मैं वो गीत मेरे को अपना कलाम मेरे को है सी कलाम मेरे को ऐसी तो मैं सोचा चलो थानू ये ना तो लै लें कि तुम्हें बड़ा पसंद है। तो उम्मीद है कि हाजी साहब तुसी सुन रहे हो तो लो जी लेकिन उदे तो पहले एक असी ब्रेक छोटी जी ले लेने और ब्रेक लेने तो बाद फिर इंशाल्लाह तुहानू एक कलाम सुनांगे ज़्यादा टाइम नहीं लेना बस तुसी नाल नाल रहो इंशाल्लाह थोड़ी देर चे तुहानू कलाम सुनांदे आ। सलाम बीसीआर के तमाम सुनने वालों को मेरी यानी मोहम्मद इदरीस की तरफ से माह रमजान बहुत बहुत मुबारक हो। दुआ है कि ये महीना आपके लिए बेशुमार रहमतों बरकतों और बख्शिश का सबब बने। दुआ में याद रखिए और सुनते रहिए सलाम बीसीआर। अब आपको महीने भर की शॉपिंग के लिए इधर उधर जाने की जरूरत नहीं। जी हाँ अब कीजिए घर भर की शॉपिंग एक ही छत तले। खरीदारी का बासहूलत और मुनफरिद अंदाज कश्मीर सुपर स्टोर बैरी जहाँ आपको मिले ताज़ा फल और सब्जियाँ तमाम मसाला जार फ्रेश मीट पोल्ट्री आइटम्स इसके अलावा आटा नीट एंड क्लीन दाने चावल और बहुत कुछ मेयार का इत्मीनान और सबसे बढ़कर मुनासिब दाम कश्मीर सुपर स्टोर बैरी 134 रोस्टर रोड बैरी BL97BD फॉर कॉन्टैक्ट 0161-797-0550 कश्मीर सोना Salam BCR, medium wave 1566 and online. Your home of entertainment. Broadcasting across Greater Manchester and beyond. Check our website, project29.org.uk. Assalamu alaikum. Aap sun rahe hain Radio Salam BCR, medium wave 1566. Main hoon Farid Ahmed. Aapki khidmat mein hazir hota hoon har somwar ki shaam 7 se 9 baje tak. Sunte rahiye Radio Salam BCR. Salam, salam, salam. Our radio, your radio, community radio. Tune in, Media Wave 1566. अस्सलामु अलैकुम मैं हूं जान रैम्बो और आप मेरी आवाज इस वक्त जिस रेडियो स्टेशन पर सुन रहे हैं उसका नाम है सलाम पीसीआर। सलाम पीसीआर की तमाम टीम को और तमाम सुनने वालों को मेरा प्यार भरा सलाम।
तो सुनते रहिए सलाम पीसीआर। सामिन, आपको सलाम बीसीआर के स्टूडियो से खुशामदीद कहती हूँ। मेरा नाम शाजिया है। मेरा और आपका साथ रहेगा हर जुमेरात को 6 से 9 बजे तक और हर जुमातुल मुबारक को 2 से 5 बजे तक इंशाल्लाह। मैं आपके साथ रहूँगी। उम्मीद है कि आप हमारे रेडियो की नशरियात को सुनकर हमारी हौसला अफजाई करेंगे। हमारे साथ रहिए और सुनते रहिए सलाम बीसीआर। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नसीम बिग्गी। सलाम बी सी आर, इसमें आपकी मनपसंद के गाने, आपके मनपसंद के प्रोग्राम और आपके मनपसंद के फनकार आपको सुनने के लिए मिलेंगे। जुड़ जाइए रेडियो सलाम बी सी आर के साथ। Signs you like, but signs of Berry. Any sign, big or small. Outdoor shop signage, our specialty. Spray paint overs. Internal signage fit outs, not a problem. Over 20 years experience fitting across the UK. Fast, efficient service, our promise. Contact Sultan on 07973794012. Want to be on radio? Then log into our website www.project29.org.uk and email me, Aiden, for more details. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aap sun rahe hain Salaam BCR. मेरी तरफ से और मेरी पूरी टीम की तरफ से तमाम सुनने वालों को माह रमजान मुबारक हो। आपकी दुआओं का तलबगार आपका मेजबान फरीद अहमद। सुनते रहिए और साथ निभाते रहिए सलाम बीसीआर। अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका अपना नाबशा। आप सब मुसलमानों को रमज़ान मुबारक हो। अल्लाह ताला से दुआ है कि ये रमज़ान बरकतों वाला मिले और हमारी इबादत को अल्लाह कबूल फरमाए, आमीन। सुनते रहिए, साथ निभाइए सलाम बीसीआर। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ फजा अली। सलाम बीसीआर के सुनने वालों को मेरी तरफ से रमज़ान करीम मुबारक। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जवाद वसीम। सलाम बीसीआर के सुनने वालों को मेरी तरफ से बहुत बहुत रमज़ान मुबारक, दिल की गहराइयों से रमज़ान मुबारक। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं निर्मल अली फ्रॉम पाकिस्तान। सलाम बीसीआर सुनने वालों को माह रमज़ान बहुत बहुत मुबारक हो। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम गोशी खान है। पाकिस्तान फिल्म, टीवी और स्टेज का अदाकार हूँ। सलाम बीसीआर की तरफ से तमाम सुनने वालों को रमजान की बरकतें मुबारक हों। The Holy Prophet Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam has said, Al jannatu tahta aqdam al ummahat. Paradise is under the feet of mothers. जन्नत माँ के कदमों के नीचे है। The Holy Prophet Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam has said, "Ad-du'a'u silahul mu'min." Dua is the weapon of a believer. Dua mu'min ka hathiyar hai. Pakistan bachana hai, bachon ko padhana hai. मैं हक अनवार अल हक और आप सुन रहे हैं सलाम बीसीआर ग्रेटर मैनचेस्टर और इर्द गिर्द के इलाकों में। इसके अलावा आप हमें सुनते हैं पूरी दुनिया में salambcr.com पर। मेरी और मेरी पूरी टीम की तरफ से आप सब सुनने वालों को रमजान मुबारक। अल्लाह आपकी नेक तमन्ना, आरजू और ढेरों खुशियां अता फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। सुनते रहिए सलाम बीसीआर, आपका अपना लोकल रेडियो। Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammadin
वाला आले ही वसहबे ही वसल्लिम अल्लाहुमा सल्ले अला मुहम्मदिन वाला आले ही वसहबे ही वसल्लिम अल्लाहुमा सल्ले अला मुहम्मदिन वाला आले ही वसहबे ही वसल्लिम अल्लाहुमा सल्ले अला मुहम्मदिन वाला आले ही वसहबे ही वसल्लिम अल्लाहुमा सल्ले अला मुहम्मदिन वाला आले ही वसहबे ही वसल्लिम अल्लाहुमा सल्ले अला मुहम्मदिन वाला आले ही वसहबे ही वसल्लिम। जी तो जनाब तुसी सुन रहे जी सबरंग और सबरंग जनाब तुहाडे लई पेश किया जा रहा सलाम बी सी आर दे स्टूडियो बरी ग्रेटर मैनचेस्टर तो और इस वक्त जनाब साढ़े स्टूडियो ने घड़िया च 2:38 हो गए और साढ़े 7:05 तक सानू जनाब याद किया जी महमूद साहब लॉन्ग साइड थी और महमूद साहब कहते जी कि प्रोग्राम सुन रहे हैं बड़ा अच्छा लग रहा है और कहते जी कि ईद दा चन्न। हाँ जी एक मशहूर मुहावरा है कि जड़ा बंदा वो कहते जी कि जड़ा बंदा इतने अरसे बाद मिलता उसी असी कह उन्होंने असी कह दें जी ईद दा चन्न तो वो ईद दा चन्न होंदा है। चलो चलो जी थोड़ी गल मान लें लेकिन जवाब सही है या नहीं है तो नहीं दसांगे। लेकिन तुहानू जो क्वेश्चन किया मैं वो यही किया कि तुसी आ दसो जो कड़ा चन्न है जो ईद नू चढ़दा सानू। जी हाँ साढ़े नाल मसूद अफसल साहब। मसूद अफसल साहब कह रहे जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तुसी इस टाइम सुन रहे जी बहावलपुर सानू सानू ज्वाइन किया यूट्यूब ते बहुत शुक्रिया तुहाडा। और सानू अतिया होरां जी तुसी भी ज्वाइन किया जी कह रहे जी कि अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। और तुसी भी सानू यूट्यूब ते ही सुन रहे हो बहुत शुक्रिया तुहाडा। जी तो मैं थोड़ी देर पहले ब्रेक जाने तो पहले तुहानू वादा किया सी जी कि अपना हाजी यूनस साहब ओल्डम तो जी हाँ तुहाडे नाल जी वादा किया सी कि तुहानू जनाब जाग फकीरा जाग सुनांगे तो लो जी फिर तुहानू सुनांदे जाग फकीरा जाग। हेलो जी सुनो जा फकीरा जाग वक्त गवामी ना।
जा, कई जा, नाम नबी दा
वाला आलेही वसहबेही वसल्लिम अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मदिन अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मदिन वाला आलेही वसहबेही वसल्लिम अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मदिन अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मदिन वाला आलेही वसहबेही वसल्लिम। जी तो समीन उम्मीद है कि तुसी जाग फकीरा जाग तुहानू चंगा लगा होना और तुहानू जनाब क्वेश्चन किया होया मैं और यह पूछा है कि तुसी शर्मा रहे जवाब नहीं दे रहे या तो तुहाडा चन नहीं हैगा तो जे तुहाडा चन हैगा तो फिर तुसी शर्मा रहे तो या फिर तुसी तुहानू चंगा नहीं लगता चन वेखना कि तुहाडे कोल मैं पूछ रहा कि तुसी यह दसो कि वह किहड़ा चन हैगा जिहड़ा ईद ते ही नज़र आंदा है। चलो कोई बात नहीं ठहर ठहर के सोच सोच के तुसी जवाब दोवो पर दोवो नंबर तो मैं तुहानू दस देना 0161221982। जी हाँ एक साढ़े स्टूडियो का नंबर है, दूसरा भी एक होर नंबर हैगा जड़ा कि 0799026414 जे देसी चो तो फिर 0004799026414। जी हाँ यह साडा नंबर हैगा, ये तुसी कॉल मिला सकते हो, तो कॉल मिला के तो साढ़े नाल गल कर सकते हो, गलबात कर सकते हो। ये तुहाडे साढ़े इन्ने सुनने वाले लखां दे हिसाब से करोड़ों के हिसाब से पूरी दुनिया च फैले हैगी जी, और कितने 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 नहीं है साढ़े सुनने वाले। सानू कॉल आती है आस्ट्रेलिया तो, सानू कॉल आती है यूरोप चो, जी हाँ, और सानू कॉल आती है अपना मिडल ईस्ट चो, और पाकिस्तान तो साढ़े है ही बहुत ज़्यादा है साढ़े सुनने वाले। सानू कॉल आती अमेरिका तो, सानू लोकल तो हैगी, लोकल तो सा रेडियो तो सुन रहे, उन्होंने किसी जनाब इंटरनेट की भी जरूरत नहीं हैगी, सानू रेडियो तो सुन रहे हैं और सुन रहे हैं सानू बोल्टन ब्लैकबर्न रॉचडेल ओल्डम स्टॉकपोर्ट चीडल अल्ट्रिंगम ते जनाब नाल आस्टन अंडरलाइन सेल ली विगन, जी हाँ इन इलाकों भी है तुम सानू सुन रहे हो। और फ्रीकुएंसी है जी साड़ी मीडियम वेव 1566 पर साढ़े रेडियो तुम सुन रहे हो। तो नाल तुसी जी हाँ जिस तरह मैं जिक्र कर रहा कि पूरी दुनिया की कि जगह हैगी जिते तो साड़ी आवाज़ नहीं पहुँच रही, salambcr.com जी साड़ी वैबसाइट है वह दे रही है। तो तुसी जनों सानू कॉल करते हो तो तुहानू लखों करोड़ों लोग सुनते हैं, और शर्माने लिए दे गल कोई नहीं हैगी, तुहानू कोई नहीं वेख रहा, सिर्फ तुहाडी आवाज़ जा रही होंदी है, तुहानू वेख रहा नहीं होंदा, मैनू वेख रहा है क्योंकि मैं यूट्यूब पर हैगा और यूट्यूब पर सा जो चैनल हैगा वो सलाम बी सी आर, जी हाँ सलाम बी सी आर, सलाम लिखो तो अगे ब्रेवो चार्ली रोमियो, जी हाँ ये लिखोगे तो सलाम बी सी आर तुहानू उत्थे चैनल साडा नज़र आएगा, उत्थे तुसी सानू लाइव देख सकते हो जिस तरह कि काफ़ी साढ़े समय ने जन ज्वाइन किया सानू। तो जिन्ना यह गल करें कि तुसी दसना की है अज कॉल करके तुसी यह दसना है कि वो किहड़ा चन हैगा जिहड़ा ईद ते ही नज़र आंदा है, ठीक है, वो किहड़ा चन हैगा जिहड़ा ईद ते नज़र आंदा है। तो जनाब सानू जवाब दवो, और जिन यह दस रहे थे कि पहले जी कि जनाब यह दूसरा अशरा जिहड़ा हैगा रमज़ान का वो तकरीबन इख्तिताम नूं जा रहा है, तो तीसरा अशरा शुरू हो गया इंशाल्लाह कल तो, जड़ा कि कुछ लोग अज तो इतकाफ बह जाएंगे
और कुछ लोग कल तो इतकाफ बैठणगे और इंशाल्लाह जितने बाकी भी साढ़े सुनने वाले हैगे जिहड़े कि जिन्हां कोल इन्ना टाइम नहीं हैगा इतकाफ विच बहण वाला या इन्नी सहूलियात नहीं है उन्हां कोल या इन्नी वसाइल नहीं है कि वह इतकाफ विच बैठन ते वो जड़ा के वो भी जनाब पूरा सवाब हासिल कर सकते और दिन नू काम कर सकते और रात नू इबादत करके और ख़ास कर जिहड़ी ताक रातां हैगियां उन्हां च इबादत करके तुसी हाँ जी हाँ हज़ार महीने दी इबादत जिहड़ी है वो तुसी एक रात ही च तुसी हासिल कर सकते और ए कि जिहड़ी ताक रातां है उहदे तुसी शब बेदारी करो और जी हाँ तुसी नवाफल पढ़ो और तुहानू जी हाँ तुहानू परेशान होने की जरूरत नहीं है कि जरा साढ़े को वसायल नहीं है डे या तुहाडे कोल टाइम नहीं है क्योंकि तुसी जाहिर है ओबवियसली हर एक इंसान के अपने जड़ा कि माली हालात होंगे उस तो बाद अपनी अपनी जिम्मेदारियां होंदियां तो हर इंसान है कि इतकाफ तो नहीं बैठ सकता लेकिन अगर तुसी एक होर काम कर सकते जिहड़े इतकाफ बैठे उन्होंने तुसी रोज़ा इफ्तार करा सकते हो फिर यह है कि तुसी जिस तरह कि मैं दस्या तुसी रातां नू इबादत कर सकते हो और शबेदारी करके और ख़ास कर जिहड़ा अशरा शुरू हो रहा इहदे विच स्पेशली लैलतुल कदर की रात जी हाँ बड़ी ही खूबसूरत रात इन्हें ताक रातों तुहानू मिलेगी और लैलतुल कदर 27वीं रमज़ान स्पेशली जो कुरान पाक की तकमील हुई और जी हाँ और क्या ही बात है और एक सिर्फ एक तो उस टाइम कुरान पाक तकमील हुई सी ते दूसरा साड़ी हर मसाजिद तकरीबन मोस्टली 98% 99% मसाजिद कुरान खानी होंदी है जी तरावी च और जरा 27 रमज़ान कुरान पाक जी जड़ी तलावत हैगी पूरे कुरान पाक मुकम्मल कर दिता जाता है और कितनी बड़ी शहादत हैगी जड़े कि रेगुलर जी हाँ नमाजी मैं अच्छा एक होर चीज़ मैं एक होर चीज़ वेखी और ये वेखी है कि अक्सर ही होंदा कि कुछ जड़े साढ़े हैगे संगी साथी भरा भैन ऐसे होंगे कि जड़े कि विच तरावियां विच ना गायब हो जाते हैं तरावियां पढ़ते पढ़ते कुछ तरावियां पढ़िया तो बिच फिर बिच वो जनाब गायब हो जाते और बाहर जाके मैं अक्सर एक दो जगह तो ऐसे भी वेख्या कि बाहर जाके वो सिगरेट वगैरह पी रहे होंगे और बाद कुली करके जनाब खड़े हो जाते हैं तो ये कोई खासकर जो साढ़े यंगस्टर्स है तो की समझते थोड़ा यह तरीका सही हैगा यह कोई सही काम हैगा बिल्कुल नहीं हैगा तुसी मस्जिद जा रहे हो अल्लाह ताला दी इबादत करने लिए जा रहे हो और फिर कुरान पाक की तुसी सादत हासिल कर रहे हो और कितनी खूबसूरत गल होंदी कि तुहानू तुसी पढ़ नहीं रहे तुसी सिर्फ सुन रहे हो तरावी च खड़े हो के कुरान पाक सुन रहे हो तो तुहानू सुन दा तुहानू जिहड़ा कि पढ़न वाले कारी साहब है इमाम हैगे वो पढ़न वाले तुहानू उन्हां नू जिहड़ा कि 10 नेकियां एक हरफ दियां मिलणगियां लेकिन तुहानू 30 नेकियां और रमज़ान इच फिर 70 नेकियां जी हाँ 70 नेकियां नू तुसी फिर 3 नाल ज़र्ब दे लियो तो फिर कितने गल चली जाती है 70 30 नू 70 नाल ज़र्ब दे दियो तो कितने गल पहुँच जाती है तो एक हरफ दी इन्ना सवाब हैगा तो वह बिच तुसी फिर चले जाते हो और फिर बिचू आ जाते हो और ये कोई अच्छी गल नहीं है कि कोशिश किया करो ठीक है बाज़ घट होंगे कि वजू अगर तुम ताज़ा करना है या ऐसी होगी कि घंट अच्छा देखने वाली गल है वैसे तुम अगर नमाज़ा के दरम्यान तुम पूरी नमाज़ा मतलब दो तीन तीन नमाज़ा एक वजू पढ़ लेंगे हो ठीक है लेकिन एक घंटा होंगे या सवा घंटा लगता है मेरे इशा की नमाज़ में सवा घंटा या घंटा ज़्यादा से ज़्यादा बहुत डेढ़ किधर अगर स्लो ज़्यादा स्लो पढ़ते और पढ़ते हो शायद डेढ़ घंटा लग जाता होगा तो ये डेढ़ घंटा तुसी सबर नहीं कर सकते और जिन्ना पानी नू पीन नू दौड़ रहे होंगे और अच्छी ठीक है पानी पीना चाहिए अच्छी चीज़ है लेकिन तुसी अगर पूरा रमज़ान पूरा दिन जी हाँ 16 घंटे 17 घंटे तुसी अगर गुजार सकते तो यह घंटा या सवा घंटा मुश्किल नहीं हैगा तुसी जनाब वो फिर आवाज़ा आ रही होंगे दूसरे जड़े नमाजी डिस्टर्ब हो रहे होंगे पानी दे बोतलों दियाँ
जनाब आवाज़ा आ रही खोलन दियाँ बंद कर दियाँ तो पूरी फिर अच्छा एक होर चीज़ मैं वेखी कल अज मैं वो ये वेखी कि जरा ना क्योंकि अजकल वैसे भी अक्सर मस्जिद होता कि दो दो जमात हो लेकिन अजकल जो दो या तीन जुमे की भी जमात हो कि होंगे कि जरा अक्सर जो सारे मुंतजमीन भरा न वो जरा क्योंकि ओबियसली मस्जिद दे इंतजाम चलाने लिए है जो ओके एक इकट्ठा होंगे कि जो अल्लाह तला की राह देने तो साढ़े भरा जनाब वो लैके आते जरा कि बर्तन लैके आते लैके जाते तो मुड़ के उस साइड पर मैं वेख्या एक जगह कि वो जिन्ना साइड से उत्थे ही मस्जिद एक बह के एक साइड से जमात हो रही है दूसरी साइड से साढ़े भरा बह के उत्थे जनाब वो कॉइन वगैरह तो जोड़े भी वह गिनती करना शुरू कर दी तो एक ही सी कि खड़खड़ की आवाज़ उन्हें सिक्कियां की आवाज़ पूरी मस्जिद की गूंज रही थी कि जोड़े कि मस्जिद के आदाब के खिलाफ है तुम्हें करना है अपना अलहदा कमरे च मस्जिद के नाल जो कमरा होंगे वो चले जाओ उ कर लो तो आदाब के खलू मस्जिद अड़े आदाब उन्होंने मलूज खातर रखो ये छोटी छोटी गल्लां है छोटी छोटी जड़िया चीज़ा है फिर मस्जिद तुम एक होर चीज़ वेखी होनी कि जूँ ही तरावी खत्म होती है तुम दुआ पढ़ते जूँ ही इमाम साहब दुआ खत्म करते तो इस तरह उत्थे शोर मच जाता है इस तरह ज़्यादा इतना ज़्यादा शोर मच जाता है कि बगदड़ हो रही होती है और आवाज़ा इतनी ऊंची आवाज़ गलबात होनी शुरू हो जाती कि बस जरा ना हूँ ये नमाज़ खत्म हो गई तो बस हूँ आज़ादी मिल गई जो मर्जी तुम गलबात करें ठीक है गलबात करनी चाहिए लेकिन यह कि मस्जिद के आदाब वो मलहूज खातर रखना चाहिए और बल्कि मस्जिद के अंदर कोशिश यह करनी चाहिए कि असी गलबात ना करिए किसी किस्म की गलबात असी मस्जिद के अंदर ना करिए मस्जिद के आदाब के खिलाफ मस्जिद तुम जाते सिर्फ इबादत कर ले उत्थे अपने किसी कहानियां सुनाने लिए नहीं जाते या उत्थे तुम अपने जड़ा ना बाकी जड़ी चीज़ा डिस्कस करने सियासत डिस्कस करने नहीं जाते बल्कि उत्ते नमाज मस्जिद जड़ा एक अल्लाह का घर है ये असी भूल जाते सिर्फ यही समझने कि एक चार दीवारी जड़ा ना है गई और असं अंदर आ गए हैं एक मकान तो असी नमाज पढ़ रहे ऐसा नहीं होना चाहिए सानू ये होना चाहिए कि अल्लाह का घर है और ये अल्लाह का घर है ये आदाब असी इन्हों का ख्याल रखना और ख्याल इस तरह ही असी रख सकते हैं कि वो असी जड़ी भी गलबात करनी है मस्जिद बाहर आके जरा अजकल तो खैर वो पाबंदी है कि तुम बाहर खलो नहीं सकते ज़्यादा बंदे इकट्ठे होकर खलो नहीं सकते क्योंकि कोरोना एस ओ पीजन तो जरा ना लेकिन तुम वो टाइम कढ़ के अल्लाह वास्ते ठीक है अल्लाह की इबादत कर अगर तुम कोई ऐसे मिसाल है कि या तुम कोई जरूरी है डिस्कस करना तो तुम अलहदा मीटिंग रख लो जिसे तुम गलबात कर सको एक दूसरे मिल बैठ सको तो लेकिन मस्जिद अलहदा घर है ये अदाब का प्लीज़ ख्याल रखो और हर लिहाज नाल कोशिश करो कि ये चीज़ा जड़ियाँ इन्होंने तो अवॉइड करो और कोशिश करनी चाहिए कि इन्नी खामोशी होनी चाहिए कि जिस तरह तुम जमात हो रही है तो खामोशी इन्नी खामोशी हर हाल बाकी हालात भी इन्नी खामोशी होनी चाहिए है ताकि दूसरे बंदे डिस्टर्ब नहीं होन तुहाडे तो दूसरे बंदे नूं कोई शिकायत ना होवे तुहाडे नमाज़ पढ़ रहे तो उन्हें वो खलल ना हो शैतान तो वैसे भी जड़ा ना वो कोशिश कर रहा होंदा कि बंदे नूं इधर उधर नूं तवज्जो करिए ते नाल तुसी भी जनाब वो ऐ कोशिश कर दियो कि मस्जिद शोर शराबा शुरू कर दियो और नमाजी की तवज्जो इधर उधर हो जाए तो अच्छी गल नहीं ए चीज़ा है छोटी छोटी है जिन्हों का तुसी ख्याल रखना जी तो असी लेंदे हैं चलते हैं एक ब्रेक लेंदे हैं और मिलते हैं ब्रेक तो बाद जाना नहीं तुसी किधरे नाल नाल रहना साढ़े इत्थे ही रहना तो लियो जी लेंदे हैं ब्रेक सलाम बीसीआर के तमाम सुनने वालों को मेरी यानी मोहम्मद इदरीस की तरफ से माह रमजान बहुत बहुत मुबारक हो। दुआ है कि ये महीना आपके लिए बेशुमार रहमतों बरकतों और बख्शिश का सबब बने। दुआ में याद रखिए और सुनते रहिए सलाम बीसीआर। अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका अपना नाम शाह
आप सब मुसलमानों को रमजान मुबारक हो। अल्लाह ताला से दुआ है कि ये रमजान बरकतों वाला मिले और हमारी इबादत को अल्लाह कबूल फरमाए, आमीन। सुनते रहिए, साथ निभाइए। सलाम बीसीआर। Holy Prophet Hazrat Muhammad sallallahu alayhi wasallam has said, "Man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alayhi ashra." Allah sends 10 blessings upon the person who sends one blessing upon me. Mujh par ek rehmat bhejne wale par Allah 10 rehmatein bhejta hai. पाकिस्तान बचाना है, बच्चों को पढ़ाना है। Be nice. Our beloved Prophet Muhammad, may blessing and peace be upon him, said, وَخَالِقِ النَّاسَ بِخُلُقٍ حَسَنٍ. Behave well towards the people. GT Tires and Motors, Part 1 and New Tires. GT Tires and Motors. Parts for all makes of vehicles. GT Tires and Motors. Full fitting and servicing. GT Tires and Motors. All your motoring needs now under one roof. GT Motors, 2 York Street, Berry, BL97AR. Phone 0161-258-3676. Off Rochdale Road near Nurul Islam Masjid. Prices you like, service you can trust. GT Tires and Motors, Berry. Salam, salam, salam. Our radio, your radio. Tune in, Media Wave 1566. Salam BCR, Medium Wave 1566 and online. Your local radio, broadcasting across Greater Manchester and beyond. Phone 0161-221-9872. Excuse me, is there any spare part shop around here? Yes, Mr. Fix Cork here. Yes, Mr. Fix Cork here. Mr. Fix Cork here, the name of quality spare parts at low prices. All makes and models. Engine oil, brakes, all car service parts, accessories, electric and DIY. 169 Rochdale Road, Bury. BL97BB. Phone 0161-763-9090. Mr. Fix, 30 years experience of car parts business. अस्सलाम वालेकुम सामईन, मैं नाब शाह प्रोग्राम लेकर आता हूँ एक मुलाकात हर सोमवार शाम 5 से 7 बजे तक सिर्फ और सिर्फ इस्लाम बीसीआर मीडियम वेव 1566 पर सुनते रहिए, साथ निभाइए। तमाम सुनने वालों को फिरदौस जमाल का सलाम। अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद इदरीस, आप सुन रहे हैं सलाम बीसीआर। मेरा और आपका साथ होता है इतवार से जुमेरात तक, साथ निभाते रहिए आपका अपना रेडियो सलाम बीसीआर ऑन मीडियम वेव 1566 एंड ऑनलाइन। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ सायरा नसीम। मेरी तरफ से तमाम सुनने वालों को सायरा नसीम का प्यार भरा सलाम सलाम बीसीआर के लिए। बहुत जल्द एक मुलाकात होगी। सलाम बीसीआर, थैंक यू, खुदा हाफिज़। Salam BCR, Medium Wave 1566, on it, everywhere. अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका हसन मुराद प्रोग्राम खबरनाक जियो न्यूज से तमाम सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बतों भरा सलाम। रेडियो इस्लाम बीसीआर के लिए सलाम बीसीआर। रमजानुल मुबारक की बहुत बहुत मुबारक हो। मैं आपकी मेज़बान शाजिया हूँ। दुआ है कि अल्लाह ताला हमें इस रमजानुल मुबारक की तमाम रहमतें और बरकतें अता फरमाए और इस रमजानुल मुबारक को हमारी बख्शिश का जरिया बनाए, आमीन सुम्मा आमीन। आप हमें अपनी दुआओं में याद रखिएगा, हमारे साथ रहिए और सुनते रहिए इस्लाम बीसीआर। اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله।
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل ਜੀ ਅਤੇ ਸਮੀਨ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣ ਰਹੇ ਹੋ ਸਲਾਮ ਬੀ ਸੀ ਆਰ ਮੀਟਿੰਗ ਵੇ 1566 ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਮੇਜ਼ਬਾਨ ਮੁਹੰਮਦ ਇਦਰੀਸ ਔਰ ਅਸੀਂ ਜਨਾਬ ਨਾਲ ਨਾਲ 5 ਵਜੇ ਤੱਕ ਅਤੇ ਇਸ ਟਾਈਮ ਸਟੂਡੀਓ ਦੀ ਘੜੀਆਂ 3:08 ਹੋ ਗਏ ਅਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਅਸੀਂ ਪੁੱਛ ਰਹੇ ਸੀ ਜੀ ਕਿ ਉਹ ਕਿਹੜਾ ਚੰਨ ਹੈਗਾ ਜਿਹੜਾ ਈਦ 'ਤੇ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ ਅਤੇ ਸਾਡੀ ਭੈਣ ਤਬਸਮ ਹੋਰਾਂ ਫੋਨ ਕੀਤਾ ਜੀ ਹਾਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸਾਡਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸੁਣਦੇ ਨਾਲ ਹੁੰਦੇ ਔਰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸਾਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਦੇ ਸਾਡੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਦੁਆ ਕਰਦੇ ਕਿਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਕਿ ਸਾਡਾ ਈਦ ਦਾ ਚੰਨ ਤੁਸੀਂ ਭਰਾ ਹੈਗੇ ਔਰ ਯਕੀਨਨ ਭੈਣਾਂ ਦੇ ਭਰਾ ਜਿਹੜੇ ਨਾ ਉਹ ਈਦ ਦਾ ਚੰਨ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੇ ਉਹ ਭੈਣਾਂ ਨੂੰ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਔਰ ਯਕੀਨਨ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਇਹ ਜਨਾਬ ਇਹ ਪਿਆਰ ਹੈ ਉਹ ਮੁਹੱਬਤ ਹੈ ਉਹ ਖਲੂਸ ਹੈ ਭੈਣਾਂ ਦਾ ਕਿ ਉਹ ਕਿਸੇ ਵੀ ਹਾਲ 'ਚ ਹੋਣ ਕਿਸੇ ਵੀ ਜੀ ਹਾਂ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਹੋ ਅਤੇ ਲੇਕਿਨ ਜਦੋਂ ਆਪਣੇ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਵੇਖਦੀਆਂ ਅਤੇ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜਾ ਜਿਗਰਾ ਉਹ ਵੱਡਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਅਤੇ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਰਿਸ਼ਤਾ ਹੀ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਬਣਾਇਆ ਹੈਗਾ ਅਤੇ ਮੇਰੀ ਭੈਣ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਤੁਹਾਡਾ ਕਾਲ ਕਰਨ ਦਾ ਔਰ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚੰਗਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਔਰ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਹੈਗੇ ਸੋਨੀਆ ਰਹੀਆਂ ਔਰ ਉਹ ਵੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸੁਣ ਰਹੇ ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਤੁਹਾਡੇ ਤੁਸੀਂ ਦੋਵੇਂ ਭੈਣਾਂ ਦਾ ਔਰ ਕਿ ਇੰਨੀ ਤੋਜਣ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸੁਣਦੇ ਹੋ ਨਾਲ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ ਔਰ ਫਿਰ ਸ਼ਿਰਕਤ ਕਰਦੇ ਹੋ ਔਰ ਫਿਰ ਜਿਹੜੀ ਕੋਈ ਗੱਲਬਾਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹਦੇ 'ਚ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਹਿੱਸਾ ਲੈਂਦੇ ਹੋ ਅਤੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸੁਣਦੇ ਰਹੋ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਮੈਂ ਇੱਕ ਬੜਾ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਜਿਹਾ ਕਲਾਮ ਹੈਗਾ ਹਿਨਾ ਨਸਰੂਲਾ ਲਾ ਅਤੇ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਸੁਣਾਉਂਦਾ ਅਤੇ ਸੁਣੋ ਅਤੇ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ
जी तो समीन एक बार फिर आपको कहते हैं खुश आमदेद, आप सुन रहे हैं सलाम बी सी आर मीडियम वेव 1566 पर, और साथ साथ में आप हमें सुन रहे हैं सलाम बी सी आर डॉट कॉम हमारी वेबसाइट के जरिए। प्रोग्राम है सब रंग, और सब रंग प्रोग्राम आपके लिए सलाम बी सी आर के स्टूडियो बरी ग्रेटर मैनचेस्टर से पेश किया जाता है हर इतवार को। जी तो समीन, मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछ रहा था, और काफ़ी देर से मैं पूछ रहा हूँ, इसलिए मैंने सोचा आपसे उर्दू में पूछ लें कि वो कौन सा चांद है जो ईद पे नज़र आता है। या तो फिर आप जानते नहीं, या फिर आप जानते हैं लेकिन आप बताना नहीं चाहते। जैसा कि हमें शायस्ता आपने याद किया है और आप कॉल किया, आपने कहती हैं कि जी ईद पे एक ही चांद नज़र आता है, और वो चांद होता है हमारे रिश्तों का चांद। जी हाँ, जो सिर्फ सब मिल बैठ के एक ही दिन सारे बैठते हैं, और वो होता है ईद पर। और ये रिश्तों का चांद जो है हमेशा चांद पे ही निकलता है। चलें शायस्ता, बहुत शुक्रिया आपने मैसेज किया, कॉल की सॉरी, और आपने बताया कि यकीनन रिश्ते जो होते हैं हमारे जी, और हमारे जितने भी रिश्ते हैं हमारे आसपास, अगर तो आपके यहाँ पे हैं, आपके आसपास में हैं, तो वो तो बहुत ज़्यादा सोने पे सुहागा है। और जब आप ऐसे मौके आते हैं, जब कोई खुशी का मौका आता है, तो वो सारे रिश्ते जो होते हैं वो आपकी इस खुशी में शरीक होते हैं, और आपकी उनकी खुशियों में शरीक होते हैं। और स्पेशली जब बच्चे आपस में मिल बैठते हैं और उनको मौका मिलता है तो वो हल्ला गुल्ला करते हैं, तो ये सिर्फ चांद पे ही, ईद पे ही नज़र आता है हमें, कि हमारे सही से जो हमें मौका मिलता है एक दूसरे से मिल बैठने का अपने रिश्तेदारों के साथ, वो चांद ईद पे ही जो रिश्तेदारों का, जैसे आप कह रही हैं कि चांद निकलते हैं, तो ईद पे ही वो मौका मिलता है। तो चलो जी, बड़ी अच्छी गल है कि तुसी अपने रिश्तेदारां नाल इंजॉय करते हो और ईद नूं, और तुहानूं उन्हां नूं मिल के चंगा लगता है, और हमेशा अच्छे जड़े सलीका मन लोग होंदे और अच्छे अखलाक वाले लोग होंदे, उन्हां हमेशा अपने जिन्हें भी उन्हां दे आस पास रिश्ते होंदे, जिन्हें भी उन्हां चाहण वाले होंदे, जानने वाले होंगे, उन्होंने मिल के हमेशा खुशी होती है। लेकिन डिपेंड करता है जी कि अगर अगले तुहानू तद ही खुशी होएगी जो अगलिया भी मिल के खुशी होए तुहानू। सानू याद किया जी अरसलान साहब आपने, और अरसलान साहब तुसी मैसेज कर रहे हो जिते मिल दो, और कहते जी के भाई तुहाडा प्रोग्राम बहुत अच्छा जा रहा, बहुत शुक्रिया जी अरसलान भाई, और कहते जी के हमेशा इंतजार करते हैं कि तुहाडा प्रोग्राम शुरू हुए ते असी बह जाइए रेडियो सलाम बी सी आर आन करके। तो जनाब थैंक यू, एक तो तुहाडा है कि तुसी मेरा प्रोग्राम तुहानू पसंद आंदा है, मेरी गलबात तुहानू अच्छी लगती है, तो दूसरा यह है कि जनाब तुहाडे नू यही असी रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि तुसी सलाम बी सी आर सुनो, बाकी हमारे साढ़े जिहड़े तुसी जिन्ने भी साढ़े प्रोग्राम पेश करने वाले हैं, साढ़े प्रेजेंटर एक तो एक वध के चंगा प्रोग्राम पेश करते, और मेरे तो दूसरे जितने भी साढ़े मेरे साथी हैं मेरे तो अच्छे प्रोग्राम पेश करते, और जरूर उन्होंने भी सुनो तुसी, और सलाम बी सी आर का हिस्सा बनते तुसी, तुहाडा बहुत शुक्रिया अरसलान भाई, हमेशा तुसी मेरे प्रोग्राम में मैसेज कर देंगे या कॉल कर लेंगे। तो तुसी सुनना चाहते सी कोई चंगी जी नात, तो बिल्कुल जनाब ये नात तो तुहाडे लई भी मैं पेश करांगा,
ਅਤੇ ਨਾਲ ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਪਹਿਲੇ ਕਾਫੀ ਦੇਰ ਸਾਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਯਾਦ ਕੀਤਾ ਸੀ ਜਨਾਬ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਤੋਂ ਸਾਨੂੰ ਯਾਦ ਕੀਤਾ ਸੀ ਹੀਰਾ ਹੋਰੀ ਔਰ ਹੀਰਾ ਹੋਰੀ ਕਹਿ ਰਹੀ ਸੀ ਜੀ ਕਿ ਮੇਰੇ ਹਸਬੈਂਡ ਯਾਨੀ ਕਿ ਇਜਾਜ਼ ਸ਼ਾਹ ਹੋਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਟਾਈਮ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸੁਣ ਰਹੇ ਔਰ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਚੰਗੀ ਜੀ ਕੋਈ ਨਾਤ ਸਾਨੂੰ ਸੁਣਾ ਦਿਓ ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਸੁਣਾਵਾਂਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਾਤ ਬਿਲਕੁਲ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਿਉਂਕਿ ਇਸ ਟਾਈਮ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਕਾਲਰ ਹੈ ਨਾ ਔਰ ਕਾਫੀ ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜਨਾਬ ਫੋਨ 'ਤੇ ਨਾ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਕਿਉਂਕਿ ਸਕੂਲ ਹੈ ਨਾ ਅਤੇ ਬਿਜ਼ੀ ਹੋ ਗਏ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜੀ ਦੁਆ ਫਾਤਮਾ ਫੋਨ 'ਤੇ ਅਤੇ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਸੁਣਦੇ ਹਾਂ ਹੈਲੋ ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕੁਮ ਵਾਲੇਕੁਮ ਅਸਲਾਮ ਹਾਂਜੀ ਦੇਖਾ ਮੈਨੇ ਪਹਿਚਾਣ ਲਿਆ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਚੱਲ ਗਿਆ ਦੁਆ ਫਾਤਮਾ ਕੈਸੀ ਆਪ ਠੀਕ ਹੂੰ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲ੍ਲਾ ਮੈਂ ਤੋ ਠੀਕ ਹੂੰ ਔਰ ਆਪ ਇਤਨੇ ਦਿਨ ਸੇ ਯੇ ਆਪ ਫੋਨ ਕੋ ਫੋਨ ਕੇ ਜੋ ਆਪ ਵੋ ਸਕ੍ਰੈਚ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਨਾ ਤੋ ਵੋ ਫਿਰ ਆਵਾਜ਼ ਆਤੀ ਹੈ ਬਾਹਰ ਨਾ ਮਾਇਕ ਉਸਕੇ ਉਸ ਮਾਇਕ ਕੇ ਥਰੂ ਨਾ ਤੋ ਵੋ ਡਿਸਟ੍ਰੋਸ਼ਨ ਸੀ ਹੋਤੀ ਹੈ ਤੋ ਆਪ ਐਸੇ ਕਰੇਂ ਕਿ ਆਪ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਫੋਨ ਰੱਖ ਕੇ ਫਿਰ ਆਪ ਬਾਤ ਕਰੇਂ ਤੋ ਦੁਆ ਫਾਤਮਾ ਆਜ ਆਪਕਾ ਦਿਨ ਕੈਸੇ ਗੁਜ਼ਰੋ ਔਰ ਇਤਨੇ ਦਿਨ ਸੇ ਬਹੁਤ ਦਿਨ ਸੇ ਆਪ ਗਾਇਬ ਹੋਏ ਹੋ ਕਹਾਂ ਗਾਇਬ ਹੋਏ ਹੋ ਸਕੂਲ ਸਕੂਲ ਮੈਂ ਗਾਇਬ ਹੋ ਜਾਤੇ ਹੋ ਜੀ ਹਾਂ ਅੱਛਾ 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 ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਬਿਜ਼ੀ ਸ਼ੈਡਿਊਲ ਹੋ ਗਿਆ ਨਾ ਸਕੂਲ ਆਨ ਹੋ ਗਏ ਤੋ ਫਿਰ ਜਬ ਆਪ ਸਕੂਲ ਜਾਤੇ ਉਸ ਪਰ ਆਪਕੇ ਪਾਸ ਉਹ ਫਿਰ ਸਕੂਲ ਸੇ ਵਾਪਸ ਆ ਕੇ ਆਪ ਮਸਜਿਦ ਜਾਤੇ ਹੋਗੇ ਔਰ ਫਿਰ ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਜੋ ਹੈ ਵੋ ਆਪਕੇ ਪਾਸ ਟਾਈਮ ਇਤਨਾ ਨਹੀਂ ਹੋਤਾ ਹੈ ਨਾ ਤੋ ਆਜ ਤੋ ਆਜ ਆਪਕਾ ਲੌਂਗ ਵੀਕਐਂਡ ਹੈ ਨਾ ਕੱਲ੍ਹ ਵੀ ਆਪਕੋ ਛੁੱਟੀ ਹੈ ਬੈਂਕ ਵਾਲੀ ਤੋ ਇੰਜੋਏ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਵੀਕਐਂਡ ਕੋ ਔਰ ਛੁੱਟੀਆਂ मैं आटे पीस करी हूँ रमादान की प्रैक्टिस भी कर रहे हो नहीं एक्टिविटीज एक्टिविटीज कर रहे हो रमजान की अच्छा क्या है हमें मेरे समीन को भी बताओ ना हमारे जितने भी सुनने वाले उनको भी बताओ क्या एक्टिविटीज कर रहे हो मैं कॉल करने से पहले भी कर रही थी अच्छा कॉल करने से पहले भी कर रही थी तो क्या एक्टिविटीज कर रहे हो मैं बैनर्स बना रही हूँ बैनर्स बना रहे हो रमज़ान के जी अच्छा अच्छा और ईद के लिए ईद के लिए क्या तैयारी कर रहे हो ईद के लिए तैयारी कर रहे हो जी क्या तैयारी की है अभी और मुझे किसी ने एक क्या लेगा भेजा है क्या भेजा है लेगा लहंगा भेजा है जी अच्छा तो आप मेरे नानो ने आपकी नानो ने आपके लिए गिफ्ट भेजा है लहंगा भेजा है ईद के लिए तो आपकी नानो कहाँ होती हैं वो चिश्तियाँ चिश्तियाँ जी ये किधर है चिश्तियाँ बावल नगर ओ अच्छा बावल नगर के वो पाकिस्तान में जो चिश्तियाँ बावल नगर अच्छा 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 तो बावल नगर के पास है चिश्तियाँ तो वहाँ से उन्होंने अपनी नवासी के लिए अपने बेटे के लिए वहाँ से लहंगा भेजा ईद के लिए माशाल्लाह और मेरी मामा ने ईद के लिए ये मेरा गिफ्ट है स्केटबोर्ड अच्छा स्केटबोर्ड आपको मिला है आप मामा की तरफ से और पापा की तरफ से ईदी अच्छा ईदी पापा की तरफ से ईदी मिलेगी और मामा की तरफ से गिफ्ट मिला है चले ये तो बहुत ही अच्छी बात है और आपकी तो ईद बड़ी अच्छी होगी फिर अभी तो ईद में तो अभी 10 दिन है तो अभी तो गिफ्ट आपको आपको दिया नहीं होगा उन्होंने ना है ना सिर्फ बताया होगा आपको लेके देना जी क्योंकि ईद का गिफ्ट तो ईद पे ही मिलता है ना अच्छा ये तो बड़ी अच्छी बात है फिर तो आपकी ईद तो बड़ी अच्छी हो गई चलें आज क्या सुनाएंगे हमें एक रमादान का सॉन्ग चलें सुनाएं
Ramadan, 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 Ramadan. The new moon has come upon. The month of fasting has begun. It's time to glorify our hearts and the soul we welcome. Ramadan, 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 Ramadan. जी भूल गए, चलें कोई बात नहीं, हो जाता है, हो जाता है। चलें अगली दफ़ा आपने जब कॉल करनी है ना अगले प्रोग्राम में, तो अपने पूरी या अंकल अंकल हैं, अंकल अनवार या अंकल फरीद या अंकल नवीद भाई हैं, या हमारी शमीला हैं, या फिर हमारी शाजिया बहन है, तो आपने जब उनके प्रोग्राम में कॉल करनी है आइंदा और पूरी सुनानी है आपने, ठीक है, याद करके। ठीक है, ठीक है। तो चलें, और कुछ मैसेज देना चाहती हैं, कुछ पैगाम देना चाहेंगे? और आज मेरा मैसेज चेंज हो गया है। चेंज हो गया, अच्छा, चलें। के लास्ट 10 nights में सब लोगों सारी नमाजें पढ़नी है। अच्छा, तो अच्छा नमाजें करनी है, मतलब और ये इबादत भी, हाँ इबादत करनी है, तब होएगा लैलतुल कदर। लैलतुल कदर होएगी, हाँ। और जी दुआ फातिमा आपको मैसेज दे रही है जी, तमाम सामीन को जितने भी इस वक्त सुन रहे हैं, कि ये जो अशरा है ये लैलतुल कदर का अशरा है, और आपने नमाज़ें पढ़नी हैं, इबादतें करनी हैं। नमाज़ें तो वैसे भी पढ़ते हैं और रमज़ान में ख़ास कर पढ़ते हैं, और बाकी भी ये नहीं है कि रमज़ान के बाद आप भूल जाएँ, रमज़ान के बाद भी नमाज़ें फ़र्ज़ हैं, सारे पूरा साल आपकी नमाज़ फ़र्ज़ होती है और आप कोई भी नमाज छोड़ नहीं सकते, तो आप उसको जारी रखिए और दुआ फातिमा ये करिए। लेकिन अगर आपने ज़्यादा से ज़्यादा सवाब कमाना है, तो फिर ये जो आखिरी रातें हैं, ताक रातें हैं, और स्पेशली बाकी रातें भी, और लेकिन स्पेशली ताक रातें हैं जो, इसमें आपने इबादत करनी है, यही ये मैसेज देना चाह रही हैं आपने। जी हाँ जी, चले आपका मैसेज आप हमारे सामने तक पहुँच गया, तो फिर ओके, अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़, अल्लाह हाफिज़, थैंक यू, अल्लाह हाफिज़, बहुत शुक्रिया आपका, अल्लाह हाफिज़। जी तो समीन ये थी दुआ फातिमा, और दुआ फातिमा जी हाँ बड़ा प्यारा सा मैसेज दे के गई हैं कि रमज़ान की आखिरी रातें हैं और इनमें खूब इबादत कीजिए। तो हम चलते हैं जी, मैं आपको सुनाने लगा था, हमारी हिरा बहन पाकिस्तान से कॉल की थी और मैसेज किया था, और वो सुनना चाह रही थी अपने हस्बैंड एजाज शाह साहब के लिए जो दुबई में हैं, उनके लिए नात, और साथ साथ में ये नात मेरी बहन, जी हाँ मेरी अपनी बहन है तबस्सुम बोल्टन से, उनके लिए, और यही शायस्ता बहन आपके लिए, तो लीजिए जी सुनिए लगिया ने मोजा, और रफीक ज़िया साहब दी आवाज़ है, लिखी भी उन्होंने ते पढ़ी भी उन्होंने। लगिया ने मोजा हुण लाई रखी सोनिया, लेकिन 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 एक चीज़ मैं भूल रहा हूँ, वो ये कि इस वक्त तो हो गया जी ब्रेक का वक्त है, और माजर के साथ थोड़ा जो है वो कॉल में मसरूफ़ हो गए, तो जहन में नहीं रहा, टाइम नहीं देखा, तो अभी लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक को, ब्रेक के उस पार, ये ज़रूरी होती है जी ब्रेक हमारी, बहुत ज़रूरी होती है, तो ब्रेक उसके पार में आपको सीधे डायरेक्ट बिना कुछ बात किए आपको ये नात सुनाऊँगा इंशाल्लाह।
अब आपको महीने भर की शॉपिंग के लिए इधर उधर जाने की जरूरत नहीं। जी हाँ, अब कीजिए घर भर की शॉपिंग एक ही छत तले। खरीदारी का बासहूलत और मुनफरिद अंदाज कश्मीर सुपर स्टोर बैरी, जहाँ आपको मिले ताज़ा फल और सब्जियाँ, तमाम मसाला जार, फ्रेश मीट, पोल्ट्री आइटम्स, इसके अलावा आटा, नीट एंड क्लीन दाने, चावल और बहुत कुछ। मेयार का इत्मीनान और सबसे बढ़कर मुनासिब दाम, कश्मीर सुपर स्टोर बैरी, 134 रोस्टेल रोड बैरी, BL97BD, फॉर कॉन्टैक्ट 0161-797-0550। कश्मीर सोना। सलाम BCR, मीडियम वेव 1566 एंड ऑनलाइन, योर होम ऑफ एंटरटेनमेंट, ब्रॉडकास्टिंग अक्रॉस ग्रेटर मैनचेस्टर एंड बियॉन्ड। चेक आवर वेबसाइट project29.org.uk। अस्सलामु अलैकुम, आप सुन रहे हैं रेडियो सलाम BCR, मीडियम वेव 1566। मैं हूं फरीद अहमद, आपकी खिदमत में हाजिर होता हूं हर सोमवार की शाम 7 से 9 बजे तक। सुनते रहिए रेडियो सलाम BCR। सलाम सलाम सलाम, आवर रेडियो योर रेडियो कम्युनिटी रेडियो, ट्यून इन मीडियम वेव 1566। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जान रैम्बो और आप मेरी आवाज इस वक्त जिस रेडियो स्टेशन पर सुन रहे हैं उसका नाम है सलाम PCR। सलाम PCR की तमाम टीम को और तमाम सुनने वालों को मेरा प्यार भरा सलाम। तो सुनते रहिए सलाम PCR। सामिन, आपको सलाम BCR के स्टूडियो से खुश आमदीद कहती हूँ। मेरा नाम शाजिया है। मेरा और आपका साथ रहेगा हर जुमेरात को 6 से 9 बजे तक और हर जुमातुल मुबारक को 2 से 5 बजे तक इंशाल्लाह। मैं आपके साथ रहूँगी। उम्मीद है कि आप हमारे रेडियो की नशरियात को सुनकर हमारी हौसला अफजाई करेंगे। हमारे साथ रहिए और सुनते रहिए सलाम BCR। अस्सलाम वालेकुम, मैं हनुसैन मिर्गी, सलाम BCR। इसमें आपकी मनपसंद के गाने, आपके मनपसंद के प्रोग्राम और आपके मनपसंद के फनकार आपको सुनने के लिए मिलेंगे। जुड़ जाइए रेडियो सलाम BCR के साथ। Size you like, by size of berry. Any size, big or small. Outdoor shop signage, our specialty. Free paint overs. Internal signage fit outs, not a problem. Over 20 years experience fitting across the UK. Fast, efficient service, our promise. Contact Sultan on 07973794012. Want to be on radio? Then log into our website, www.project29.org.uk, and email me, Aiden, for more details. सलाम BCR के तमाम सुनने वालों को मेरी यानी मोहम्मद इदरीस की तरफ से माह रमजान बहुत बहुत मुबारक हो। दुआ है कि ये महीना आपके लिए बेशुमार रहमतों, बरकतों और बख्शिश का सबब बने। दुआ में याद रखिए और सुनते रहिए सलाम BCR। रमजानुल मुबारक की बहुत बहुत मुबारक हो। मैं आपकी मेज़बान शाजिया हूँ। दुआ है कि अल्लाह ताला हमें इस रमजानुल मुबारक की तमाम रहमतें और बरकतें अता फरमाए और इस रमजानुल मुबारक को हमारी बख्शिश का जरिया बनाए। आमीन सुम्मा आमीन। आप हमें अपनी दुआओं में याद रखिएगा। हमारे साथ रहिए और सुनते रहिए सलाम BCR। Prophet Hazrat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam has said, Al jannatu tahta aqdam al ummahat. Paradise is under the feet of mothers. Jannat maa ke kadmo ke niche hai. The Holy Prophet Hazrat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam has said, Aswiyamu junna. Fasting is a shield. Assalamu alaikum, main hoon Fazal Ali. Salam BCR ke sunne walon ko meri taraf se Ramzan Kareem Mubarak. Assalamu alaikum, main hoon Jawad Wasim. Salam BCR ke sunne walon ko meri taraf se
बहुत बहुत रमज़ान मुबारक, दिल की गहराइयों से रमज़ान मुबारक। जी तो समीन, मैंने वादा किया था कि बिना बात किया मैं आपको नात की तरफ लेके जाऊंगा, और मैंने नात स्टार्ट कर ली, लेकिन हमारे महमूद भाई बोल्टन से हमेशा प्रोग्राम सुनते हैं, साथ होते हैं, और कॉल की बहुत शुक्रिया महमूद भाई आपने, और कुछ इन्फॉर्मेशन आपने दी हमें, उसके लिए भी बेहद मशकूर हैं आपके। प्रोग्राम सुनते रहिए, इंशाल्लाह आपकी फरमाइश मैं इसके बाद जरूर इंशाल्लाह आपके लिए पेश करूंगा। लखी सोनिया लगिया ने मौजा किसे नू मैं अपना दुखड़ा सुनाया किसे मैनो सीने नाल लाया किसे नू मैं अपना दुखड़ा सुनाया नहीं तेरे बातों किसे मैनो सीने नाल लाया नहीं सीने नाल लाया ए ते लाई रखी सोनिया सीने नाल लाया ते लाई रखी सोनिया लगियां ने मौजां आका दे गुलामां मैं इतना गुलाम लोकी केंदे खास मैं ते आमा जे पाया ते पाई रखी सोनिया पर दजे पाया ते पाई रखी सोनिया चंगिया के मंदे निभाई रखी सोनिया लगिया ने मौजा हशर दिहाड़े जदों अमलां तोलना शर्म दे मारे मैं ते कुछ भी नहीं बोलना हशर दिहाड़े जदों अमलां तोलना
शर्म दे मारे मैं ते कुछ भी नहीं बोलना कमली च अपनी लुकाई रखी सोनिया बस कमली च अपनी लुकाई रखी सोनिया खबर न लईए बड़े चिर बाद आका मेरी सुनी गई है तेरे बाजों आका किसे खबर न लईए बड़े चिर बाद आका मेरी सुनी गई है बनी हुई बात बनाई रखी सोनिया बनी हुई बात दुखियां ते आसियां नूं गल लाउण वालिया खैर होवे तेरी मैनू खैर पौण वालिया दुखियां ते आसियां नूं गल लाउण वालिया खैर होवे तेरी मैनू खैर पौण वालिया खैर मेरी झोली विच पाई रखी सोनिया खैर मेरी झोली विच पाई रखी सोनिया लगिया ने मौजा ज्यादियां दा बनिया गुलाम मैं एदे नालों बद होर लेना की नाम मैं ज्यायो दियाल दा बनिया गुलाम मैं एदे नालों बद हो लेना की नाम मैं बस बनिया गुलाम ते बनाई रखी सोनिया बनिया गुलाम ते बनाई रखी सोनिया चंगिया के मंदिया निभाई रखी सोनिया लगिया ने मौजा सदा
جی جیسا مین آپ سن رہے تھے رفیق ضیاء صاحب کو، اور رفیق ضیاء صاحب اپنی ہی آواز میں اپنا ہی کلام بڑی خوبصورت انداز میں پڑھ رہے تھے، اور جناب ہمارے ساتھ ایک کالر موجود ہیں، چلتے ہیں فون لائن کی طرف اور دیکھتے ہیں کون ہیں، لیکن کال ان کی ہوگی ہے ڈراپ، تو چلیں مرزا حمید صاحب ہیں، تو حمید صاحب دوبارہ کال کر لیجئے، چلتے ہیں جی فون لائن کی طرف۔ ہلو السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ادریس بھائی جان، کیا حال ہے؟ جی ٹھیک ٹھاک، خیریت آپ سنائیں حمید بھائی؟ ایک سیکنڈ مجھے دیجیے گا، چلیں آپ کی آواز اب کلیئر ہو گئی، چلیں کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں اللہ کا شکر۔ میں آج آج پنجابی چ ہے گا، میں پتہ نہیں کیوں پھر اردو سے شروع ہو جانا ہے۔ جی کتنے سی گئے؟ ہاں جی ہاں جی، کتنے سی گئے؟ میں کہ کی کہہ رہے، کتنے سی گئے؟ بس بزی تھا آج، کم تھے۔ اچھا اچھا، کم تو سی ہے، چلیں تھینک یو جی، بہت شکریہ تہاڈا۔ تے اج کیسا رہا ہے رمضان؟ اللہ دی مہربانی ہے عزیز بھائی جان، اللہ دی مہربانی، اللہ دا لاکھ لاکھ شکر۔ ہاں جی، تے تے اج روزے تے ساڈے ٹھنڈے ہو گئے بھائی، دیکھو تسی روزے ماشاءاللہ، دیکھو نا اپریل بڑی کتنی شاندار گزری ہے۔ ہاں جی بڑی شاندار گزری ہے، تے کانٹ کمپلین نہیں کر سکتے سی، بالکل بالکل ایسے کمپلین کر ہی نہیں سکتے، اگر گرمی میں ہوئے تو پھر بھی نہیں کر سکتے، کیونکہ یہ تو فرض ہے تسی رکھنا ہی ہے نا، اور پھر اللہ تعالیٰ دیکھو تسی کمپلین اسی کہڑے منہ نال کرانگے، اسی جنیاں سانو اللہ تعالیٰ نے نعمتاں دتیاں، انہوں سانو جنہ کچھ ساڈے سانو بخشیا ہے گا، اسی انہاں دا کس طرح اسی شکوا کر سکتے ہیں، شکایت کر سکتے ہیں ایک مہینے روزے رکھ کے؟ نا جی، اللہ تعالیٰ دا اللہ شکر کرنا چاہیے کہ تو وہ واپس ہی نہیں کر سکتے چیز نا۔ ہاں جی ہاں جی، اینیا نعمت ہیں کہ تسی حساب شمار ہی نہیں کر سکتے۔ نہیں جی بالکل، دیکھو نا اگر دیکھا جائے اپریل وچ کہندے ہیں کہ اپریل شاورز ہوتی ہیں بہت زیادہ، ایسے کہ اپریل نے بڑا چنگا کٹ کے گیا۔ ہاں جی ہاں جی، مئی شروع ہوا ایسے، ہاں جی پرسنٹ ہوئے گی، تو پھر بعض دیکھو نا ایگزیکٹ تو ہو ہی نہیں سکتا نا، ایگزیکٹ ہو ہی نہیں سکتا، اللہ تعالی دی ذات غیب دا علم تو وہی جاننے، یہ تو اپنے اندازے لا سکتے نا۔ ہاں جی بالکل، اے تے تکا لنے نا لگ گیا تے ٹھیک ہے، نہیں تے پھر چلو پھر بھی کوئی نہیں گل ہے، تے اے ہوندا نا، لیکن اے ہوندا کہ پیشن کوئی ذرا، کیونکہ اے بھی دیکھو نا اللہ تعالیٰ نے انسان نو عقل دتی نا، اللہ تعالیٰ او دے پردے کھول رہا نا انسان دے، کہ وہ ڈفرینٹ چیزاں ایجاد کر رہا، ڈفرینٹ چیزاں اور کھوج لا رہا، تو وہ دماغ جڑا نا آستہ آستہ کھل رہا، تو وہ چیزاں مختلف چیزاں ایسیا بنا رہا، ایجادات ایسیا کر رہا کہ جہد نال پتہ لگ رہا انہوں، تو یہ تو ہوں اللہ تعالیٰ دی دین ہے نا، یہ تو اللہ تعالیٰ ہی انہوں نے موقع دیتا ہے، انہوں اجازت دیتی ہے کہ تسی یہ دیکھ لو۔ بالکل بالکل، ہاں جی دیکھو سب کچھ اللہ تعالیٰ نے ہاتھ سے دی ہے، ہاں جی تو آزمایا انشاءاللہ جی چلتے رہا، بالکل نہیں دی اور دی اودی عمر دی مرضی دے خلاف ایک پتا بھی نہیں ہل سکدا، ساڈا تے یہی ایمان ہے کہ اودی مرضی دے خلاف تے ایک پتا بھی نہیں ہل سکدا۔ نا جی نا، ہاں کیسا کر سکتے ہیں جی، کیسا کر سکتے ہیں؟ ہاں جی یہی چیز ہے، یہی چیز ہے۔ اور پھر سنو ساڈا کیسا دن جا رہا ہے، روزے کیسے جا رہے؟ ہاں جی الحمدللہ بہت ہی اچھے جا رہے، اور بڑے آرام سکون نال جا رہے، اور دیکھو میں اے پہلے میرے ہے بڑے عرصے بعد پہلا رمضان ہے گا کہ میں صبح جڑا نا جلدی جاڑ جانا، ادھر 8 بجے 8:30 بجے 8 بجے جاگ جانا ہے، لیکن پہلے ہوندا سی کہ اکثر میں 12-1 بجے 2 بجے جاگنا، ٹھیک ہے رمضان جی آرام نال اٹھ کے کام تے جانا آرام نال، تے جڑا نا بالکل ہی، لیکن ہوں یہ کہ دیکھو اے رمضان میں وہ تو بہت ہی ایزی گزرتے سی، ظاہر ہے دن سو کے گزارتے سی، نماز پڑھ کے سو گیا، رات کو جاگتے رہے، نماز پڑھ کے صبح فجر ہی سو گیا،
ਠੀਕ ਹੈ ਅਤੇ ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਥੋੜ੍ਹਾ ਡਿਫਰੈਂਟ ਇਸ ਦਫ਼ਾ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹ ਲੇਕਿਨ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਦਫ਼ਾ ਵੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬਹੁਤ ਹੀ ਅੱਛੇ ਗੁਜ਼ਰੇ ਕੋਈ ਐਸਾ ਮਸਲਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਆਪਣੇ ਦਿਲ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜਿਹਨੂੰ ਵਿਲ ਪਾਵਰ ਠੀਕ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਹਾਂਜੀ ਨਾਸ਼ਤਾ ਕਰ ਲੈ ਨਾ ਦੇਖੋ ਤੁਸੀਂ ਆਏ ਤੇ ਨਾਲ ਮੈਸੇਜ ਵੀ ਆ ਗਿਆ ਹਾਮੀ ਆਪਣਾ ਹਾਮੀ ਬਾਈ ਮਸੂਦ ਅਫਜ਼ਲ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਓ ਮਸੂਦ ਅਫਜ਼ਲ ਸਾਹਿਬ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਸਰ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਹਾਮੀ ਬਾਈ ਨੂੰ ਸਲਾਮ ਕਹਿ ਦਿਓ ਚਲੋ ਅਸੀਂ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਉਹ ਆਉਣੇ ਯਾਰ ਆ ਕੇ ਕਾਲ ਕਰਕੇ ਅਤੇ ਖੁਦ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਆਉਂਦੇ ਨਹੀਂ ਆ ਹਾਂ ਆਪਣਾ ਮਸੂਦ ਬਾਈ ਵਟਸਐਪ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਲਾਈਨ ਹੈ ਨਾ ਸਾਡੀ ਉਹ ਖਾਲੀ ਹੈਗੀ 0004-799-026-4144 ਅਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਕਿ ਆਉਣੇ ਰਹੋ ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰੋ ਜਨਾਬ ਅਤੇ ਨੰਬਰ ਮਿਲਾ ਲਓ ਅਤੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਉੱਧਰੋਂ ਉਹ ਆ ਜਾਣ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਸ ਦਿਨ ਆਪਣਾ ਵਟਸਐਪ ਸੀਗੇ ਆਬਦ ਵਟਸਐਪ ਜੀ ਆਬਦ ਵਟਸਐਪ ਨੂੰ ਸਲਾਮ ਵਾਲੇ ਅਤੇ ਅੱਛਾ ਉਹ ਹਾਂਜੀ ਉਹ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਤੁਸੀਂ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਉਹ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਨਾ ਰਹੇ ਵਿੱਚ ਸਲਾਮ ਆ ਗਿਆ ਸੀ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਲੇ ਕਰ ਦਈਏ ਹਾਂਜੀ ਗੱਲ ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ ਸਰ ਦੇਖੋ ਹੁਣ ਇਹ ਦੇਖੋ ਨਾ ਹੁਣ ਉਮਰ ਹੋ ਗਈ ਨਾ ਸਾਡੀ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਯਾਦ ਰਿਹਾ ਦੇਖੋ ਮੌਸਮ ਦੀ ਚੇਂਜ ਕਰਕੇ ਹਾਂਜੀ ਮੌਸਮ ਬੜਾ ਚੰਗਾ ਹਾਂਜੀ ਰੋਜ਼ੇ ਬੜੇ ਅੱਛੇ ਅੱਛਾ ਹਮੀ ਬਾਈ ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ ਹਲੀਆਨਵੀ ਮੈਂ ਇੱਕ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਵੇਖੀਆਂ ਸੀ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਸਮੀ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕੀਤੀਆਂ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਇੱਕ ਤਾਂ ਹੈ ਨਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਜਦੋਂ ਤਰਾਵੀ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਲੋਕ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਜਾਂਦੇ ਮਸਜਿਦ ਨਾ ਬਾਹਰ ਜਾ ਕੇ ਸਿਗਰਟ ਪੀ ਲਿਆ ਜਾਂ ਬਾਹਰ ਜਾ ਕੇ ਖਲੋ ਗਿਆ ਜਾਂ ਮਤਲਬ ਕਿ ਉਹ ਵਿੱਚ ਮਿਸ ਕਰ ਦਿੱਤੀਆਂ ਤਰਾਵੀਆਂ ਠੀਕ ਹੈ ਫਿਰ ਆਖਰ 'ਤੇ ਫਿਰ ਆ ਕੇ ਖਲੋ ਗਿਆ ਠੀਕ ਹੈ ਅਤੇ ਦੂਸਰੀ ਇਹ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਅਦਾਬ ਦਾ ਖਿਆਲ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦੇ ਜੂੰ ਹੀ ਤਰਾਵੀ ਖਤਮ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਨਾਬ ਅਤੇ ਉਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੱਛਲੀ ਬਾਜ਼ਾਰ ਬਣ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਮਸਜਿਦ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਮੱਛਲੀ ਬਾਜ਼ਾਰ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹ ਸਿਰ 'ਤੇ ਚੁੱਕਿਆ ਹੁੰਦਾ ਹਾਂ ਪੂਰੀ ਮਸਜਿਦ ਨੂੰ ਲੋਕਾਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਜਦਕਿ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਅਦਾਬ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਦੇਖੋ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਸਿਗਰਟ ਨਹੀਂ ਪੀਤਾ ਹਾਂਜੀ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਆਪਣਾ ਇਤਰਾਮ ਕੀਤਾ ਰੋਕੇਗਾ ਹਾਂਜੀ ਪਾਣੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਾਣੀ ਪੂਰਾ ਦਿਨ ਨਹੀਂ ਪੀਤਾ ਤੂੰ ਘੰਟੇ ਵਿੱਚ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਹੋਰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਸਬਰ ਕਰ ਲਓ ਤਾਂ ਕੀ ਸਾਰੀ ਕਰਕੇ ਤੇ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨ ਗਏ ਹੋ ਤਾਂ ਪੂਰੀ ਕੰਪਲੀਟ ਨਮਾਜ਼ ਕੀਤੀ ਤਾਂ ਕੀ ਫਾਇਦਾ ਹਾਂਜੀ ਤੇ ਜਾਓ ਹੀ ਨਾ ਹਾਂਜੀ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਤੇ ਇਹ ਤੋਂ ਬਈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦੇਖੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਾਲ ਜੋ ਹੈਗੇ ਨੇ ਦਿਖੇ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂਜੀ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਹਾਂਜੀ ਅਗਰ ਦੇਖਾ ਜਾਏ ਇਕਨੋਮਿਕਲੀ ਸਿਗਰਟ ਪੀਣਾ ਜੋ ਹੈ ਨਾ ਇੱਕ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਸਿਹਤ ਖਰਾਬ ਕਰਦਾ ਠੀਕ ਹੈ ਇਕਨੋਮਿਕਲੀ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨੇ ਪੈਸੇ ਦਸ ਪਾਊਂਡ ਦੀ ਡੱਬੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਆਲਮੋਸਟ ਨੌ ਅੱਠ ਪਾਊਂਡ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੈ ਅਤੇ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਸੋਚੋ ਇੰਨੇ ਫੂਡ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਕੀ ਫਾਇਦਾ ਉਹ ਆਪਣੀ ਸਿਹਤ ਖਰਾਬ ਕਰਨ ਦਾ ਉਹ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਨਾ ਜਿਮ ਵਿੱਚ ਮੈਂਬਰਸ਼ਿਪ ਲੈ ਲਓ ਹਾਂ ਜਿਮ ਵਿੱਚ ਮੈਂਬਰਸ਼ਿਪ ਲੈ ਲਓ ਕਿਸੇ ਗਰੀਬ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰ ਦਿਓ ਹੋਰ ਸਸਤੀ ਪੈਗੀ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ 15 ਪਾਊਂਡ ਦੀ ਮਹੀਨੇ ਨਾ ਪੈ ਜਾਏਗਾ ਹਾਂਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਹਾਂਜੀ ਠੀਕ ਹੈ ਜੋ ਵੀ ਹੈ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ 20 ਪਾਊਂਡ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਪੈ ਗਿਆ ਫਿਰ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਜੋ ਸਿਗਰਟ ਪੀਓਗੇ ਇੰਨੇ ਪੀਓਗੇ ਕਿੰਨਾ ਕੁਛ ਤੁਸੀਂ ਮਾਲਕੀ ਤੁਸੀਂ ਔਰ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਹੋ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਗਰੀਬ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਅਗਰ ਚਲੋ ਵੀਹ ਕਿ ਚੇ ਡੱਬੀ ਪੀਂਦੇ ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਆਉਂਦਾ ਕਿ ਕਈ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਨਾ ਡੇਲੀ ਦੇ ਇੱਕ ਡੱਬੀ ਖਤਮ ਕਰਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਸਿਗਰਟਾਂ ਦੀ ਲੇਕਿਨ ਕਈ ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਚਲੋ ਤਿੰਨ ਚਾਰ ਦਿਨ ਬਾਅਦ ਕਰਦੇ ਕਿ ਜੇ ਚਲੋ ਵੀਕ ਦਾ ਹੀ ਲਾ ਲਓ ਵੀਕ ਦੇ 10 ਪਾਉਂਡ ਲਾ ਲਓ 40 ਪਾਉਂਡ ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਬਣਦੇ ਨੇ 40 ਪਾਉਂਡ ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਇੱਕ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਗਰੀਬ ਦੇ ਘਰ ਦਾ ਰਾਸ਼ਨ ਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਚੱਲਿਆ ਸਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕਿ ਮੈਂ ਸੋਚਦਾ ਸਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਵੀ ਆਪਣਾ ਕਾਰੋਬਾਰ ਕਰਦਾ ਅਗਰ ਮੈਂ ਹਾਲਾਤ ਕੱਢਾਂ ਉਹਦੇ ਚੋਂ ਕੱਢ ਲੈ ਮੈਂ ਕੱਢ ਲੈ ਨੋ ਡਾਊਟ ਅਬਾਊਟ ਇਟ ਮੈਂ ਕੱਢ ਲੈ ਜ਼ਕਾਤ ਨਹੀਂ ਬਣਦੀ ਜ਼ਕਾਤ ਨਹੀਂ ਬਣਦੀ ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਜ਼ਕਾਤ ਤਾਂ ਦੇ ਨਾ ਅਗਰ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਇੰਨਾ ਪ੍ਰੋਫਿਟ ਹੈ ਮੇਰੀ ਜ਼ਕਾਤ ਕੱਢੀ ਸੀ ਇਹ ਨਾਲ ਜ਼ਕਾਤ ਵੀ ਕੱਢੋ ਤੇ ਨਾਲ ਅਗਰ ਸੋਚੋ ਕਿ ਸਭ ਕੁਝ ਹੈ ਕੋਈ ਬੇਵਾ ਹੈ
ठीक है, कोई किसी से कार्य राशन नहीं चल रहा, ठीक है। अगर देखो ना, पहले तो सोचो, कई तो लोग अपने कार होते ना कुछ, ठीक है, अगर थोड़ा जहा उसका कट के रीस पाई जान, अगर दो फैमिलियां या तीन फैमिलियां भी पाल लोगे ना, हाँ जी, कर सकते। हाँ जी, यही चीज़ है। और देखो तुम एक होर हमें भाई थोड़ी गल कट रहे हैं, एक होर चीज़ मैं बेशुमार लोग मेरे संगी साथी ऐसे वेखे ना कि जड़ा के अपनी जी वेजेस होंगी ना तनखा, फर्ज करो 400 वेजेस मिलती जड़ा ना हफ्ते की, ठीक है, तो वो 2.5% जड़ा ना जकात, तो चलो पता नहीं बनती, वो तो साल बाद पता लगता ना कि जकात बनती है या नहीं बनती है, वो तो सारी जी आती है कैश। हाँ जी, हाँ जी, लेकिन वो की करते हैं कि 2.5% अपना कड़ लेंगे सदका खैरात कर देंगे उस, ठीक है, तो 2.5% हाँ हफ्ते 10 पाउंड बनते, 2.5% जो 400 के 10 पाउंड बनते हैं तकरीबन, ठीक है, तो 40 पाउंड महीने के बन जाते, 40 पाउंड महीने के तुम हिसाब ला लो कि तकरीबन 10,000 बन जाते, तो एक घर का राशन आ जाता पाकिस्तान महीने का। बिल्कुल सही कह रहे हो, देखो अजकल रुपए की प्राइस जो है 211 yesterday थी, डे बिफोर 213, ठीक है, बड़ा फर्क पै जाता है, बहुत पुराना मनाना। हाँ, पाकिस्तान में बहुत महंगाई है, ठीक है। अब मैं अपना कजन ना गल कर रहा था, वो कहना थी कि 1200 रुपए किलो तो खीर मिल रही है, ठीक है, पता नहीं 800 रुपए किलो बता दही मिल रही है। नहीं नहीं है, रहना तो एना तो नहीं है, मैं गल कर रहा हूँ, मैं गलत कह रहा हूँ, खीर तो अपने सुनिया ना बनी हुई है करके मिल रही है, ठीक है। मकसद कहने का, अगर जो चीजा महंगिया थे, अगर 40 पाउंड नाल 10,000 रुपए भी बन गए। हाँ नहीं, वो स्टैंडर्ड दे ना, उत्थे हमी भाई स्टैंडर्ड है ना डिफरेंट, वो तुसी अगर तुसी एक चीज़ तुसी लैन जा रहे बड़ी फ्रेंचाइज ते, ठीक है, ते वो तुहानू एक पिज़्ज़ा लैन जांदे हो तुहानू 1200 दा मिलेगा, ठीक है, ते अगर एक आम शॉप तो तुसी लैंदे हो तो वो पिज़्ज़ा तुहानू 200 दा मिलेगा, ठीक स्टैंडर्ड है कि ना। हाँ जी, स्टैंडर्ड, वो गरीब ने जेड़े उन्हें अपने हिसाब से खर्चे करने, अमीर उन्होंने अपने हिसाब से करने। हाँ जी, हाँ जी, हाँ बिल्कुल, एटलीस्ट चलो कपड़ा चीला नहीं है, कोई होर चीज़ा नहीं है, वो कम अज कम घर का जरा खान पीन का राशन है ना वो आ जाता है। मैं कहना दरीश भाई, ए, अपने घर बहुत एग्जाम्पल है, दे, देखो ना, मासूम हो जाते हैं, मर जाते हैं, कोई छड़ जाता है पिछले, ये चीजा सोची चीजें रमजान शरीफ और फितराना भी दे रहे हो अपना, हाँ जी, भी ऐड करके बिच उन्होंने भेज भेजो, बिल्कुल और वो फटाफट भेजो, हाँ ना, भेजो कि फितराना मैं दवांगा जिस दिन ईद पढ़न जा रही। हाँ जी, इस तरह ही है, इस तरह ही फितराना दो उस तो पहले दो, और हाँ जो ज़कात देनी है पहले दे दो, क्योंकि कोई पता नहीं पाकिस्तान के विच हालात कैसे हो रहे, कोविड ने शायद बैंक लोग बाहर ही ना जा सकते, फिर की होए। हाँ जी, हाँ जी है, हाँ जी है, बिल्कुल इस तरह ही है, क्योंकि सब पता सारी मुसीबत आई है सारे नेबरों के उत्ते, हाँ जी, बड़ी इतनी बड़ी मुसीबत बेचारे से आई है। हाँ जी, इस तरह ही है, और खुद खुद ले आए मुसीबत अपनी, मगर अल्लाह ताला उन्हें भी बचा के रखे। हाँ जी, हेलो, हाँ जी, असी साढ़े सारे जितने भी इंसानियत है, जितने भी इंसान है कि चाहे वह किसी भी मजहब नाल, किसी भी फिरके नाल, किसी भी जड़ा ना तलक रखते हैं, किसी रंग नाल, किसी नस्ल नाल, असी तो सारे वास्ते दुआ करते हैं जी कि अल्लाह ताला उन्होंने जिंदगी दोवे, उन्होंने अच्छा करे और सेहतयाब करे और इस मुसीबत जो वबा है वो तो बचा के रखे, बिल्कुल। और देखो जी पिछे उन्होंने रिक्वेस्ट भी की पाकिस्तान पाकिस्तानियों ने कि जी साढ़े लिए दुआ करो तुसी, ठीक है, हूँ आस्ता आस्ता कई कई लोग जरा ना वो इस चीज़ मन रहे कि अल्लाह ताला अगे दुआ करो, हूँ तो वो इस चीज़ से आ गए जी, अल्लाह ताला अगे दुआ करो, अल्लाह ताला सानू बचाए शायद जी। देखो देखो अदरीस भाई, अल्लाह अल्लाह ताला उन्होंने कामयाबी देवे, उन्होंने जो लोग इसलिए जो बड़े मुसीबत चाहे अल्लाह ताला उन्हें बचाए, चार लाख केस मत जाए। हाँ जी, हाँ जी, है मगर जिसने चीनी से देखो बड़ा सैदमा होता है। हाँ जी, करने का ना अल्लाह ताला किसी ना लेके जावे इंज करके कि किसी ऑक्सीजन की जरूरत इंज होवे और मरदा होवे हवा वास्ते जो अल्लाह ताला ने नेमत दी हुई। हाँ जी, नेमत है। हाँ जी, अल्लाह का शुक्र करना चाहिए
کہ اللہ تعالیٰ تیرا لاکھ لاکھ شکریہ, لاکھ لاکھ شکر کر دیا کہ صحیح آپ صحیح صحیح سلامتی رکھیں تے کسی کا محتاج نہ کریں. ہاں جی, آمین. اپنا خود ہی کلمہ پڑھ کے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھ کے تیرے کو لا دے. ہاں جی, تاکہ محتاج نہیں بننا کسی کا. اے محتاج کیوں دے دیا پتہ نہیں چلتا. ہاں جی ہاں جی ہاں جی, چلو جی, تھینک یو تھینک یو. ہمیشہ تھوڑے نال بھی گل کر کے اچھا لگتا ہے حمید بھائی, تو ان شاء اللہ پھر گپ ہوئے گی. ہوں بریک دا ٹائم ہو رہا, اسی بریک لینی ہے. بہت شکریہ جی, تھینک یو, اللہ حافظ, اللہ حافظ, اللہ حافظ. جناب حامی صاحب سے نا, اور حامی صاحب ہمیشہ جناب فون کرتے ہیں اور بڑا اچھا لگتا انہوں نے گل بات کر کے. تو چلو لیندے ہیں جی, ایک بریک دا ویلا ہو گیا, تو بریک لینا ضروری ہوتا ہے, تو لیندے ہیں بریک, تو ملتے ہیں پھر بریک تو بعد. GT Tires and Motors, Part 1 and New Tires. GT Tires and Motors, parts for all makes of vehicles. GT Tires and Motors, full fitting and servicing. GT Tires and Motors, all your motoring needs now under one roof. GT Motors, 2 York Street, Bury, BL9 7AR. Phone 0161 258 3676, off Rochdale Road near Nurul Islam Masjid. Prices you like, service you can trust. GT Tires and Motors, Bury. Salam, salam, salam. Our radio, your radio. Tune in, Media Wave 1566. Salam BCR, Medium Wave 1566 and online. Your local radio, broadcasting across Greater Manchester and beyond. Phone 0161 221 9872. Excuse me, is there any spare part shop around here? Yes, Mr. Fix Karke. Yes, Mr. Fix Karke. Mr. Fix Karke, the name of quality spare parts at low prices. All makes and models. Engine oil, brakes, all car service parts, accessories, electric and DIY. 169 Rushdale Road, Bury. BL9 7BP. Phone 0161 763 9090. Mr. Fix, 30 years experience of car parts business. السلام علیکم سامعین, میں نواب شاہ پروگرام لے کر آتا ہوں ایک ملاقات, ہر سوموار شام 5 سے 7 بجے تک, صرف اور صرف اسلام بی سی آر میڈیم ویو 1566 پر. سنتے رہیے, ساتھ نبھائیے. بھائی تمام سننے والوں کو فردوس جمال کا سلام. السلام علیکم, میں محمد ادریس, آپ سن رہے ہیں سلام بی سی آر. میرا اور آپ کا ساتھ ہوتا ہے اتوار سے جمعرات تک, ساتھ نبھاتے رہیے آپ کا اپنا ریڈیو سلام بی سی آر آن میڈیم ویو 1566 اینڈ آن لائن. السلام علیکم جی, میں ہوں سائرہ نسیم. میری طرف سے تمام سننے والوں کو سائرہ نسیم کا پیار بھرا سلام, سلام بی سی آر کے لیے. بہت جلد ایک ملاقات ہوگی. سلام بی سی آر, تھینک یو, خدا حافظ. سلام بی سی آر, میڈیم ویو 1566 ایوری ویئر. السلام علیکم, میں آپ کا حسن مراد پروگرام خبرناک جیو نیوز سے تمام سننے والوں کی خدمت میں محبتوں بھرا سلام. ریڈیو اسلام بی سی آر کے لیے سلام بی سی آر. میں حق انوار الحق اور آپ سن رہے ہیں سلام بی سی آر گریٹر مینچسٹر اور ارد گرد کے علاقوں میں. اس کے علاوہ آپ ہمیں سنتے ہیں پوری دنیا میں سلام بی سی آر .com پر. میری اور میری پوری ٹیم کی طرف سے آپ سب سننے والوں کو رمضان مبارک, اللہ آپ کی نیک تمنا آرزو اور ڈھیروں خوشیاں عطا فرمائے, آمین ثم آمین. سنتے رہیے سلام بی سی آر, آپ کا اپنا لوکل ریڈیو. السلام علیکم, تمام سننے والوں کو فردوس جمال کی طرف سے رمضان کریم کی آمد مبارک ہو. اللہ تعالی ہمیں اس مہینے کی فیوز و برکات سمیٹنے کی توفیق عطا کرے. اللہ تبارک و تعالی تمام دنیا کے مسلمانوں پر اور خصوصاً سننے والوں پر اپنی رحمتیں اور برکتیں نازل فرمائے. اللہ تبارک و تعالی آپ سب کی حفاظت فرمائے. اللہ حافظ. السلام علیکم, میں ہوں فضا علی. سلام بی سی آر کے سننے والوں کو میری طرف سے رمضان کریم مبارک. تو
the Holy Prophet Hazrat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam has said, At-ta'ibu min al-dhanbi kamal la dhanba lahu. He who is repentant of sins is as though he has no sins. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aap sun rahe hain Salam BCR. میری طرف سے اور میری پوری ٹیم کی طرف سے تمام سننے والوں کو ماہ رمضان مبارک ہو. آپ کی دعاؤں کا طلبگار آپ کا میزبان فرید احمد. سنتے رہیے اور ساتھ نبھاتے رہیے سلام بی سی آر. جیتے سامعین, ایک بار پھر آپ کو کہتے ہیں خوش آمدید. پروگرام ہے سبرنگ, اور سبرنگ چ جناب ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਸਾਥ ਹੈਗਾ ਉਹ ਹੈਗਾ 4 ਵਜੇ ਤੱਕ 5 ਵਜੇ ਤੱਕ. ਪਰ 5 ਵਜੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਨਵਾਰੁਲ ਹੱਕ ਬਾਈ ਆਪਣਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਜਿਹਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਲੈ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਣਗੇ. ਇਫਤਾਰੀ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਮੈਂ ਪੇਸ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ. ਸਾਨੂੰ ਯਾਦ ਕੀਤਾ ਜੀ ਮੋਹਤਰਮਾ ਸ਼ਗੁਫਤਾ ਨਹਾਈ ਤੋਰਾਂ, ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਹੈਗੇ ਜੀ ਬਹਾਵਲਪੁਰ ਔਰ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸੁਣ ਰਹੇ ਹੋ. ਕਹਿ ਰਹੇ ਜੀ ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕੁਮ. ਵਾਲੇਕੁਮ ਸਲਾਮ. ਉਮੀਦ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਸੰਦ ਆ ਰਿਹਾ ਹੋਗਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ. ਔਰ ਜਨਾਬ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਿਆ ਨਹੀਂ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਕਿਹੜਾ ਚੰਨ ਹੈਗਾ ਜਿਹੜਾ ਈ 'ਤੇ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ. ਔਰ ਜਨਾਬ ਕੁਝ ਸਾਡੇ ਸਮੇਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਜੀ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ ਦਾ ਚੰਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਔਰ ਹਾਲਾ ਬਣ ਕੇ. ਔਰ ਜਨਾਬ ਸਾਡੇ ਦਿੱਤਾ ਬਸ ਭੈਣ ਕਹਿ ਰਹੀਆਂ ਸੀ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਈ ਚੰਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਸਾਡੇ ਭਰਾਵਾਂ ਦਾ. ਅਤੇ ਜਨਾਬ ਸਾਡੀ ਹੀਰਾ ਬਹਿਨ ਕਹਿ ਰਹੀ ਸੀ ਕਿ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਚੰਨ ਹੈਗਾ ਮੇਰਾ ਹਮਦ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਮਿਡਲ ਈਸਟ 'ਚ ਆਉਂਦੇ ਹਰ ਈਦ 'ਤੇ ਘਰ ਆਉਂਦੇ. ਅਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਸਾਡੇ ਮੁਖਤਲਿਫ ਸਮੇਂ ਆਪਣੀ ਆਪਣੀ ਰਾਏ ਦੇ ਰਹੇ ਸੀ. ਔਰ ਸਾਨੂੰ ਯਾਦ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਮੋਹਤਰਮਾ ਕੁਸਨ ਨਸੀਮ ਸਾਹਿਬਾ ਤੁਸੀਂ ਯਾਦ ਕੀਤਾ ਹੈ ਔਰ ਕਹਿ ਰਹੇ ਜੀ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ. ਵਾਲੇਕੁਮ ਸਲਾਮ. ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ ਕੈਸੇ ਹੈ? ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਮੈਂ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੂੰ. ਉਮੀਦ ਹੈ ਕਿ ਆਪ ਵੀ ਠੀਕ ਹੋਂਗੇ ਔਰ ਖੈਰਖਰੀਅਤ ਸੇ ਹੋਂਗੇ. ਅਤੇ ਲਓ ਜੀ ਥੈਂਕ ਯੂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸੁਣ ਰਹੇ ਹੋ ਨਾਲ ਔਰ ਯੂਟਿਊਬ 'ਤੇ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਜੁਆਇਨ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ. ਅਤੇ ਜਨਾਬ ਮਹਿਮੂਦ ਸਾਹਿਬ ਸਾਨੂੰ ਫਰਮਾਇਸ਼ ਕੀਤੀ ਸੀ ਆਪਣਾ ਬੁਲਟਨ ਤੋਂ. ਅਤੇ ਲਓ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਸਮਝ ਆਈ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕੁਆਲੀ ਦੀ ਫਰਮਾਇਸ਼ ਕੀਤੀ ਸੀਗੀ ਔਰ ਵੇਖਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਕਿ ਇਹ ਕੁਆਲੀ ਸੁਣ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜੀ. ਮੈਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਲੱਗਾ ਸੀ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕੁਆਲੀ ਸੁਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਤਾਂ ਲਓ ਜੀ ਫਿਰ ਸੁਣੋ. ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਹੈ ਮਹਿਫਿਲ ਹਜ਼ੂਰ ਕੀ, ਨੂਰੀ ਮਹਿਫਿਲ ਪੇ ਚਾਦਰ ਤਨੀ ਨੂਰ ਕੀ, ਨੂਰ ਫੈਲਾ ਹੁਆ ਆਜ ਕੀ ਰਾਤ ਹੈ. ਆਜ ਕੀ ਰਾਤ ਹੈ, ਕੌਣ ਜਲਵਾ ਰੂਹਾਂ
मालूम है फिर ये आएगी शब किसको मालूम है ये आएगी शब किसको मालूम है हम पे लुत्फ़े खुदा आज की रात महफिल पे छाए हुए अपने रहमत है महफिल पे छाए हुए अपने रहमत है महफिल पे छाए हुए आसमां से मलाइक हैं आए हुए खुद मोहम्मद हैं तशरीफ लाए जी हाँ, मांगने का मज़ा आज की रात है और ये रातें आ रही हैं जी आपके पास और ये रातें हैं रमज़ान का आखिरी अशरा है और इसमें आपने ढूंढनी है लैलतुल कद्र। और जनाब ये वो अशरा है जिसमें अल्लाह ताला के हाँ बख्शिश के तमाम दरवाज़े खोल दिए जाते हैं और मोमनों के लिए, और जो भी अल्लाह ताला से बख्शिश मांगे और दुआएं मांगे और उसे मगफरत तलब करे तो ये बख्शिश का अशरा है और इसमें आप की बख्शिश अपनी आप करवा सकते हैं। अल्लाह ताला से माफ़ी मांगे, तौबा करे और फिर उसके बाद आपको करना यह है कि फिर आपने आमाल को दुरुस्त करें और
कोशिश करें कि आपसे फिर जो कोताहियाँ गलतियाँ इससे पहले हो चुकी वो दोबारा ना हों, और इस अशरे में जी भर के जी हाँ और जितना हो सके दिल खोल के और रातों को जाकर इबादत कीजिए, अल्लाह ताला के हुजूर सजदा रेज़ होइए और उसकी बुजुर्गी और बड़ाई बयान कीजिए, ज़िक्र अस्कार कीजिए और नवाफल पढ़िए, और क्या मालूम कि किस लम्हे आपकी जो दुआ है वो अल्लाह ताला कबूल फरमा ले और आपकी आखरत आसान हो जाए, आपके आखिरी वाली मंजिल जो है वो आलम बरज़ख से लेकर मैदान हशर तक जो भी हिसाब किताब है आपका वो आप उसके लिए आसानी हो जाए, आपका वज़न जो है वो इतना ज़्यादा बढ़ जाए कि क़यामत के दिन आपको शर्मसार ना होना पड़े अल्लाह ताला की ज़ात के सामने। तो ये जो अशरा है ये बख्शिश का है और ये तुसी जनाब अल्लाह ताला कोलों माफ़ी मंग सकदे और अपने गुनाह दी और उस तो बाद अपने रिश्ते जड़े वो सही दुरुस्त कर सकदे, अपनी सिमत दुरुस्त कर सकदे, और यकीन मनो कि एक पूरा महीना ही जड़ा है रमज़ान का महीना एक ऐसा महीना है जिदे विच अल्लाह ताला दी रहमत और उहदी जिहड़ियां बरकतां हैगियां वह बेशुमार बेहिसाब तुहाडे लई उहनां दा नज़ूल हुंदा है, और तुसी इंज जिस तरह बारिश होंदी है इस तरह उहदियां रहमतां तुहाडे ते जनाब बरसाइयां जांदियां, और फिर तुसी डिपेंड करदा है कि तुसी फिर उहनां नूं चुन लेंदे हो, तुसी उहनां नूं पा लैंदे हो, तुसी उहनां नूं हासिल कर लैंदे हो या नहीं करते, या फिर वो अपनी पुरानी डगर ते रहिंदे। तो ये महीने वो बदकिस्मती है साड़ी अगर असी ये तो पूरा फायदा ना चुक ले, और फिर एक महीना जो असी अपनी रेगुलरली पाबंदी नाल सारिया इबादत करते हैं, नमाज़ा पढ़ते हैं और बाकी अमाल भी असी कोशिश करते हैं कि अच्छे करिए, चंगे अमाल करिए, दुरुस्त अमाल करिए और गलत चीज़ों तो बचिए। तो फिर अगर एक महीना असी कर सकते हैं तो फिर एक महीना होर भी कर सकते हैं, तो जे फिर एक महीना होर कर सकते फिर दो महीने कर सकते हैं, तो चार महीने भी कर सकते हैं, तो फिर इस तरह ही पूरा साल भी असी कर सकते हैं। असी यूज टू सिर्फ अपना एक वो जड़ा ना अपना नफ्स है उन्हों छुड़ाना है, उन्हों आज़ाद करना है शैतान तो, और शैतान दे चुंगल च नहीं आना, और हमेशा कोशिश करनी असी कि उहदे चुंगल तो असी बच के निकलिए और उन्हों दुत्कार के तुसी पिछे कर देना, क्योंकि रमज़ान तो बाद जी हाँ वो भी खुल जाएगा और कैद चो आज़ाद हो जाएगा, तो फिर तुहाडे ते फिर अमला और होने की कोशिश करेगा कि चल छोड़ यार तेरे यही कहेगा तुहानू कि चल छोड़ यार तेरे रमज़ान का महीना सी बात कर लिया ना बहुत हो गया हूँ साल तुहानू जरूरत नहीं है, ठीक है हूँ तू रहने दे बस कर दे। तो ये उन्हों दुत्कार के पिछे कर देना कि नहीं सानू जरा अल्लाह ताला फराइज़ जड़े वो सारा साल है और चल तू निकल तू नस, ठीक है तो किसी होर कल जा ते साढ़े पिछे न पे, तुसी ए चीज़ हुण करनी हुण किस तरह उन्हों दूर करना, तुसी एक महीना तो अल्लाह ताला ने उन्हों तुहाने तो तुहाड़े तो दूर रखा, ठीक है तुहाड़े नेड़े नहीं लगन दिता, और तो ताकि तुसी जड़ा ना यूज टू हो जाओ तुसी तुहानूं आदत पै जाए। तो फिर एक महीना हुण अगू तुहाडा काम है, यह तुहाडी जिम्मेदारी है हुण, तो ये तुहाडी रिस्पोंसिबिलिटी, तो हुण उन्हों दूर ही रखो, जब तू तुहाडे कोल आने की कोशिश करे तो उन्हों तुत्कार तुसी दूर कर दिओ, ठीक है ते शैतान नूं नेड़े तुसी हुण लगन नहीं देना, और इस तों बाद भी रमज़ान तों बाद भी तुसी अपनी इबादतां जारी रखनियां और इस तरह ही जोश खरोश नाल तुसी जड़ा ना अपनी नमाज जिक्र अजकार और ये चीज़ां तुसी कि अगर तुसी यकीन मानो अगर एक महीना तुसी टाइम कढ़ सकदे हो और तुहाडे कोल इन्ना टाइम हुंदा कि तुसी अपना पाबंदी नाल कर सकदे हो ते बाकी भी तुसी कर सकदे हो, इन्ना टाइम नहीं लगता, ज़्यादा से ज़्यादा घंटा डेढ़ घंटा सारी नमाज़ अदा कर सकदे हो, ते बाकी इस तों इलावा जिहड़ा अच्छे अखलाक न उहदे ते टाइम लगता ही नहीं है, अच्छे अखलाक जिहड़े हैगे ओह तुहाडे उहदे ते कोई टाइम खर्च नहीं होता, तुसी ज़बान इस्तेमाल करनी ना अच्छी ज़बान इस्तेमाल करो, अच्छे तरीके नाल अच्छे अंदाज़ विच गुफ्तगू करो, ते तुहानूं उहदा एज़ दुनिया च भी फायदा होएगा, और यकीनन जदों तुसी अच्छे अंदाज अच्छे अखलाक नाल अगले नाल बोलोगे तो तुहाडी गल सुनी भी जाएगी और मन्नी भी जाएगी, और जनाब तुहाडे अखलाक नूं देख के ते अगले तुहाडी गौर नाल गल सुनणगे,
लेकिन और थोड़ी आखरत भी संवारी जाएगी, क्योंकि एक अच्छे अखलाक ना गलबात करना एक इबादत है, और गिबत नहीं करनी, और इस तरह की किसी की बोझ नहीं रखना अपने दिल च, ठीक है, साफ रखना। यह जड़िया है चंगे, ये तो तुम्हें ए ना कोई टाइम खर्च होना है और ना ही थोड़ी को इन्नी मेहनत लगनी है, ना कोई होर चीज़ है, ठीक है। तो सिर्फ तुम्हें की करना कि अपने तर्ज जिंदगी थोड़ा जा चेंज करना, अपने आप को थोड़ा जा चेंज करना, अपने आप को थोड़ा जा जड़ा ना वो अगर ऐसी कोई चीज़ भी होंगी ना, जिम्मे थानू मैं पहले भी एक दिन एक वाक्य सुनाया सी बॉक्सर मुहम्मद अली, मैं दोबारा सुना दिना कि बॉक्सर मुहम्मद अली से है, और बॉक्सर मुहम्मद अली ये कि उन्होंने जदों भी उन्होंने कोल एक लाइटर होंदा सी हर वक्त जी, उन्होंने कोल एक लाइटर जेब विच रखा होंदा सी, और लोग पुछते सी उन्होंने को यह चीज़ पूछी जाती सी कि भई दसो तुसी जरा ना लाइटर क्यों रखे, तुसी सिगरेट भी दे कोई ऐसी चीज़ नहीं हैगी, जरा इस्तेमाल की काम नहीं, इस्तेमाल की चीज़ नहीं हैगी, तुसी अपने कोल क्यों रखी। और वो हमेशा कहते होंगे सी कि मैं तो कोई ऐसी चीज़ नहीं करता, लेकिन ये मेरे इस्तेमाल की है चीज़, क्योंकि मैं जदों भी कोई गलत काम करना लगता या जो मेरे ख्याल आता मेरे जहन कोई ऐसी चीज़ आती है तो मैं लाइटर की जी शोला हैगा ये मैं आन करना, तो अपने अंगूठे को लैके जाना, तो कहना है कि मुहम्मद अली देख यह जरा अग हैगी तू बर्दाश्त कर सकते हैं, तो मैं अपने को पूछता तो मैं फिर जवाब मिल जाता कि मैं नहीं कर सकता। तो जे मैं फिर सवाल करता अपने कि जे मुहम्मद अली तू इन्नी सारी अग है छोटा जहा शोला है तू यह बर्दाश्त नहीं कर सकता, तो अगे जाके जो तू जाना है तो जन्म की अग बड़ी तेज़ है तो बाद आ जा। तो कहते कि मैं फिर अगर कोई ऐसा ख्याल ही आ जाता तो मैं मैनू वो जो मैं सोच आती उत्ते फिर मैं तो अगर देख शैतान मैनू भुलाने वास्ते आ भी जाए, शैतान मेरे नज़दीक आ भी जाए तो फिर मैं उन्होंने इस तरह भगा देता सी। और एक उन्होंने अपना लाइटर इस वास्ते हर वक्त वो उन्होंने जेब में होता सी। तो यही है कि सानू ही जड़ा ना उस शैतान नू असी दूर करने लई तरीका सोचना चाहिए कि असी किस तरह उन्हों जो भी तुहाडे नज़दीक है उन्होंने धतकार के दूर कर दे जी कि भाई तेरा काम खत्म हो गया, ठीक है, तेरी हो गई छुट्टी, रमज़ान का महीना तू कैद रहे ते हूँ जा भी बाणा जंगलों कितने जा जिथे इंसान नहीं है वसते ते या कोई दूसरे जड़े लोग उन्होंने को जा, साढ़े असी मुसलमान है और असी अल्लाह ताला की इबादत करनी है और असी जड़े फराइज़ है वो पूरे करने, उन्हें नियमतों का असी शुक्रिया अदा करना, तो हूँ तेरी असी गल नहीं सुननी, तुसी ए हमेशा हूँ इस तो बाद रमज़ान ख़त्म ही हो तो जहन रखने, बल्कि हूँ तो तुसी शुरू कर लो, ये थोड़ी जी अशरा हैगा यह बड़ा बरकत रहमत रहमत तो फिर नाल हूँ जो अशरा ये बख्शिश का अशरा हैगा, तो ये खुल के तुसी अपने अल्लाह ताला को मगफरत तलब करो, इस्तगफार करो। तो चलो असी चलते हैं सुनते हैं जी एक होर कलाम सुनते हैं, तो इंशाल्लाह मुलाकात होंगी है इस तो बाद। सानू जनाब अशरफ हुसैन शाह साहब तुसी फरमाइश की है, लो जी तुहाडी फरमाइश ते खतीजा यामिना ते हवा आसिया इना दी पेशवाए मां हुसैन दी नबी ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਸੈਣੀ
ਦੇ ਕਦਮਾਂ ਉੱਤੇ ਹਾਜੀ ਸਾਹਿਬ ਸੈਯਦਾ ਕੇ ਕਦਮੋਂ ਮੇ ਬੈਠ ਕੇ ਕਿਆ ਕੈਫੀਅਤ ਹੈ ਔਰ ਵਹਾਂ ਕਿਆ ਸਰੂਰ ਹੈ ਔਰ ਮਖਦੂਮਾ ਕਾਇਨਾਤ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਵਾਜ਼ਤੀ ਹੈ ਇੱਕ ਦਫ਼ਾ ਉਨਕੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਪੇ ਆ ਕੇ ਤੋ ਦੇਖੋ ਵੋ ਆਪਣੇ ਬੱਚੋਂ ਕਾ ਸਦਕਾ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਦਾ ਕਰਤੀ ਹੈ ਆਪਣੇ ਨਾਨਾ ਜੀ ਸੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ ਕਰਤੀ ਹੈ ਹਾਏ ਹਾਏ रखे हुसैन सर जिदे कदमा उते क्या मकाम है रखे हुसैन सर ओ साहिबे हयाए मां हुसैन शेर सुनी का पीर साहब हां शाह जी थोड़ी तवज्जो ते मेरे दिल खिड़ गया सैयदा दी नौकरी करनी है शास्त ये कौन फरमा रहे हैं ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती हिंदल वाले सुल्तान सुल्तान अल हिंद चिश्तियों के पेशवा अताए रसूल हाय हाय फरमा रहे हैं शास्त हुसैन दीन पना हस्त हुसैन शास्त शास्त जहरा दलाले अपनी मां दी वजह तो शास्त जहरा दलाले क्या मकाम है शाह जी एजाज़े मुर्तजा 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 एजाज़े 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 मुर्तजा एजाज़े मुर्तजा एजाज़े मुर्तजा हिजाबे मुस्तफा ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਮੀਨ ਸੁਣ ਰਹੇ ਸੀ ਤੁਸੀਂ ਅਸ਼ਰਫ ਹੁਸੈਨ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਫਰਮਾਇਸ਼ ਕੀਤੀ ਸੀ ਰਾਈਟੇਲ ਤੋਂ ਕਲਾਮ ਦੀ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਿਆ ਕਮਰ ਸ਼ਹਿਬਾਜ਼ ਅਫਰੀਦੀ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ 'ਚ ਲਓ ਜੀ ਸਮੇਂ ਨਾਲ ਇੱਕ ਹੋ ਗਿਆ ਬ੍ਰੇਕ ਤਾਂ ਟਾਈਮ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਬ੍ਰੇਕ ਅਤੇ ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਰਹਿਣਾ ਜਾਣਾ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਅਤੇ ਲਓ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਬ੍ਰੇਕ सलाम बीसीआर के तमाम सुनने वालों को मेरी यानी मोहम्मद इदरीस की तरफ से माहे रमजान बहुत बहुत मुबारक हो दुआ है कि ये महीना आपके लिए बेशुमार रहमतों बरकतों और बख्शिश का सबब बने दुआ में याद रखिए और सुनते रहिए सलाम बीसीआर अस्सलाम वालेकुम मैं हूं फजा अली
सलाम बीसीआर के सुनने वालों को मेरी तरफ से रमजान करीम मुबारक। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जवाद हुसैन। सलाम बीसीआर के सुनने वालों को मेरी तरफ से बहुत बहुत रमज़ान मुबारक, दिल की गहराइयों से रमज़ान मुबारक। اللهم ارزقنا بالالف الفه وبالباء بركه وبالتاء توبه وبالثاء ثوابا وبالجيم جنه وبالحاء حكمه وبالخاء خيرا اللهم وبالدال دينا وبالذال ذكرا وبالراء رحمه وبالزاي زهدا اللهم وبالسين سعادة وبالشين شفاء وبالصاد صبرا وبالضاد ضياء وبالطاء طهرا وبالضاء ظفرا اللهم وبالعين علما وبالغين غنى وبالفاء فهما وبالقاف قوة وبالكاف كرما وباللام لباسا من تقى اللهم وبالميم مغفرة وبالنون نورا وبالهاء هدى وبالواو ورعا وبالياء يسرا يا ذا الجلال والجمال والإكرام برحمتك يا أرحم الراحمين। अब आपको महीने भर की शॉपिंग के लिए इधर उधर जाने की जरूरत नहीं। जी हाँ, अब कीजिए घर भर की शॉपिंग एक ही छत तले। खरीदारी का बासहूलत और मुनफरिद अंदाज कश्मीर सुपर स्टोर बैरी, जहाँ आपको मिले ताज़ा फल और सब्जियाँ, तमाम मसाला जार, फ्रेश मीट, पोल्ट्री आइटम्स, इसके अलावा आटा, नीट एंड क्लीन दालें, चावल और बहुत कुछ। मयार का इत्मीनान और सबसे बढ़कर मुनासिब दाम, कश्मीर सुपर स्टोर बैरी, 134 रोस्टेल रोड बैरी, DL97BD। कॉन्टैक्ट 01617970550। कश्मीर सोना। सलाम बीसीआर, मीडियम वेव 1566 एंड ऑनलाइन, योर होम ऑफ एंटरटेनमेंट, ब्रॉडकास्टिंग अक्रॉस ग्रेटर मैनचेस्टर एंड बियॉन्ड। चेक आवर वेबसाइट project29.org.uk। Assalamualaikum, आप सुन रहे हैं रेडियो सलाम बीसीआर मीडियम वेव 1566। मैं हूं फरीद अहमद, आपकी खिदमत में हाजिर होता हूं हर सोमवार की शाम 7 से 9 बजे तक। सुनते रहिए रेडियो सलाम बीसीआर। सलाम सलाम सलाम, आवर रेडियो योर रेडियो कम्युनिटी रेडियो, ट्यून इन मीडियम वेव 1566। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ जान रैम्बो और आप मेरी आवाज इस वक्त जिस रेडियो स्टेशन पर सुन रहे हैं उसका नाम है सलाम पीसीआर। सलाम पीसीआर की तमाम टीम को और तमाम सुनने वालों को मेरा प्यार भरा सलाम। तो सुनते रहिए सलाम पीसीआर। सामिन, आपको सलाम बीसीआर के स्टूडियो से खुश आमदीद कहती हूँ। मेरा नाम शाजिया है। मेरा और आपका साथ रहेगा हर जुमेरात को 6 से 9 बजे तक और हर जुमातुल मुबारक को 2 से 5 बजे तक इंशाल्लाह। मैं आपके साथ रहूँगी। उम्मीद है कि आप हमारे रेडियो की नशरियात को सुनकर हमारी हौसला अफजाई करेंगे। हमारे साथ रहिए और सुनते रहिए सलाम बीसीआर। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सलाम बीसीआर। इसमें आपकी मनपसंद के गाने, आपके मनपसंद के प्रोग्राम और आपके मनपसंद के फनकार आपको सुनने के लिए मिलेंगे। जुड़ जाइए रेडियो सलाम बीसीआर के साथ। Size you like, by size of berry. Any size, big or small. Outdoor shop signage, our specialty. Spray paint overs. Internal signage fit outs, not a problem. Over 20 years experience fitting across the UK. Fast, efficient service, our promise. Contact Sultan on 07973794012. Want to be on radio? Then log into our website. www.project29.org.uk and email me Aidan for more details.
रमजान मुबारक की बहुत बहुत मुबारक हो। मैं आपकी मेज़बान शाजिया हूँ। दुआ है कि अल्लाह ताला हमें इस रमजान मुबारक की तमाम रहमतें और बरकतें अता फरमाए और इस रमजान मुबारक को हमारी बख्शिश का जरिया बनाए। आमीन सुम्मा आमीन। आप हमें अपनी दुआओं में याद रखिएगा। हमारे साथ रहिए और सुनते रहिए इस्लाम बीसीआर। जी हाँ समीन, ये आखिरी अशरा है और ये बख्शिश का अशरा है और इस अशरे में जैसे कि हमारी बहन शाजिया कह रही है हमें दुआओं में याद रखिए, तो बिल्कुल सानू तुसी अपनी दुआओं विच याद रखना इस अशरे च और भुलना नहीं। जितने भी साढ़े समीन हैं जरूर साढ़े लिए सारे जड़े संगे साथी इस्लाम बीसीआर दे टीम है उसके वास्ते जरूर दुआ करना और जी हाँ हर तरह की अल्लाह ताला अगे साड़ी भी रिक्वेस्ट जी कर देना कि अल्लाह ताला साड़ी जिंदगियां आसान करे ते साड़ी आखरत की मंजिल जड़ी है वह भी आसान करे, साड़ी भी बख्शिश फरमाए। जी जी हाँ बिल्कुल दुआ करना लाजमी। तो मैंने पता है जी कि साढ़े कुछ भैन भरा जोड़े है वो लगातार साढ़े लिए दुआ कर रहे हैं और लगातार रमज़ान के थ्रू आउट साढ़े लिए बहुत सारिया दुआ करते हैं, तो उन्होंने भी असी बहुत मशहूर हाँ जी। तो थोड़े को एक गल पूछी सी और ये पूछी सी कि दसो जी कि वो कड़ा चन्न हैगा जड़ा ईद पर चढ़ है और साड़े डिफरेंट समीन हैं जिन्हें अपनी अपनी राय दिती और अपनी अपनी पसंद है जी, अपना अपना चन्न हैगा और अपनी अपनी जी हाँ नज़रिया अपनी अपनी सोच है कि वो अपना चन्न किनू समझते हैं और जड़िया मावं उन्होंने पुत्र तो उन्होंने धियाँ पुत्र ही होंगे ना और उन्होंने जोड़े चन्न होंगे वो धियाँ पुत्र ही होंगे और हमेशा कहते हैं कि औलाद किवें किंज भी होवे कैसी भी होवे मावं दे दिल जड़े बड़े नरम होंगे और मावं हमेशा उन्होंने दुआवां कर दिया ना, हमेशा उन्होंने सुख उन्होंने आराम और उन्होंने खुशी लिए अल्लाह ताला दे हुजूर दुआगो होंदियां। ते क्यों ने जी दुनिया की सारी जिन्नियां मावां उन्होंने असी सलाम करते हैं सलाम बीसीआर दे स्टूडियो चों, ते उन्होंने गुजारिश करते हैं जी कि जिन्नियां मावां हैगियां कि साढ़े लई साड़ी टीम लई जरूर दुआ करते रहना क्योंकि वो कहते हैं जी कि धियां ते मावां सारियां दियां सांझियां होंदियां। सानू मैसेज किया जी बशीर जी, हाँ बशीर अहमद मोहम्मद बशीर सॉरी मोहम्मद बशीर तुसी सानू मैसेज किया चिथे मिल तू और तुसी कह रहे जी कि प्रोग्राम चंगा लगा तुसी नात सुनना चाहते हो जी एक चंगी जी नात जरूर तुहाडे लई मैं नात पेश करना जी आने वाली नात तुहाडे लई बहुत शुक्रिया तुहाडे मैसेज का। तो लो जी प्रोग्राम का वेला भी बड़ा तेजी नाल अगे जा रहा है, इस टाइम साढ़े स्टूडियो के घड़ियां विच 4:44 हो गए और जैसे कि तुहानू पता ही साढ़ा 7-5 बजे तक 5 बजे तो बाद नवारू लग भाई अपना सोहना जप जरा कि इफ्तारी का प्रोग्राम लैके आते हैं और हालात हाजरा तो भी आगाह करते नाल नाल दिनी मामलात तो भी जी हाँ आगाह करते और इफ्तार तक तुहाडे नाल होंदे। तो जनाब मोहम्मद बशीर साहब तुहाडी फरमाइश ते जनाब मुजफ्फर वारसी उन्हां दा कलाम है उन्हां अपनी जबान ही
जी हाँ उन्हें अपना कलाम आप ही पढ़िया तो लो जी ए सुन दे उवैसियों में बैठदा बिलालियों में बैठदा उवैसियों में बैठदा बिलालियों में बैठदा तलब है कुछ तो बेतलब सवालियों में बैठ जा तलब है कुछ तो बेतलब सवालियों में बैठ जा ये मारफत के रास्ते है अहले दिल के वास्ते ये मारफत के रास्ते है अहले दिल के वास्ते जुनैदियों से जाके मिल गिजालियों में बैठ जा जुनैदियों से जाके मिल गिजालियों में बैठ जा सहाबियों से फूल ताबईन से चराग ले सहाबियों से फूल ताबईन से चराग ले हुजूर चाहिए तो इन मवालियों में बैठ जा हुजूर चाहिए तो इन मवालियों में बैठ जा दुरूद पढ़ नमाज पढ़ इबादतों के राज पढ़ दुरूद पढ़ नमाज पढ़ इबादतों के राज पढ़ सफ़े तो सब बिछी है इश्क वालियों में बैठ जा सफ़े तो सब बिछी है इश्क वालियों में बैठ जा हर एक सांस पर जो उनको देखने का शौक है हर एक सांस पर जो उनको देखने का शौक है तो आंख बंद कर उनके दर की जालियों में बैठ जा तो आंख बंद कर उनके दर की जालियों में बैठ जा अगर है खलवते अजीज तो हुजूम में निकल अगर है खलवते अजीज तो हुजूम में निकल अगर सुकून चाहिए धमालियों में बैठ जा अगर सुकून चाहिए धमालियों में बैठ जा जो चाहता है गुलसितान मुस्तफा की नौकरी जो चाहता है गुलसितान मुस्तफा की नौकरी तो बुए मुस्तफा पहन के मालियों में बैठ जा तो बुए मुस्तफा पहन के मालियों में बैठ जा मुजफ्फराब तक रसाई इतनी सहल तो नहीं मुजफ्फराब तक रसाई इतनी सहल तो नहीं तवज्जो चाहिए तो यरगमालियों में बैठ जा तवज्जो चाहिए तो यरगमालियों में बैठ जा उवैसियों में बैठ जा बिलालियों में बैठ जा
तलब है कुछ तो बेतलब सवालियों में बैठ जा। वैसियों में बैठ जाए, आप सुन रहे थे मुजफ्फर वारसी जी हाँ, उन्हों का कलाम सी और उन्हों की आवाज़ जी तुम समात फरमा रहे, बड़ा अच्छा कलाम सी। और जनाब हूँ वेला हो गया जी प्रोग्राम का तकरीबन ख़त्म, साढ़े स्टूडियो के 4:50 हो गए और साढ़ा साथ जरा इतने तक सी। तो तुसी पिछले 3 घंटे साड़ा साथ दिता जी, मेरे नाल रहे, मेरा साथ देंदे रहे यूट्यूब ते सलाम BCR.com ते रेडियो मीडियम वेव 1566 मीडियम वेव 1566 ते जनाब तुसी कित्थे भी ऐसी देश सी प्रदेश सी कितरे किधरे भी है सी के मैं तुहाडा बेहद मशकूर हाँ, तुसी साथ दिता मेरे नाल। नाल ही जनाब मैं जान दा नाम लिया ते साढ़े भैन जनाब तबसम सानू फुलां दे गुलदस्ते भेज दिते, नाल ही ते नाल दुआं सानू भेज दित्तियां, बहुत शुक्रिया मेरी भैन तुहाडा जी। और तुसी हमेशा साढ़े नाल रहिंदे हो, प्रोग्राम सुनदे हो और अल्लाह ताला तुहानू जज़ाए खैर दोवे और तुहाडे जी हाँ अमाल बरकत पाए। तो बहुत शुक्रिया तुहाडा जनाब, एक गल कर रहे थे कि तुहाडा बहुत शुक्रिया जी, दुनिया के किसी भी हिस्से तुसी मेरे नाल रहे, मेरा प्रोग्राम सुनिया, मेरे नाल नाल रहे, तुहाडा बेहद मशकूर हाँ। तो उम्मीद है कि जी कि इस तरह ही तुसी हुण आने वाले जी साढ़े नाल तुहाड़े नाल जुड़नगे, इस तो बाद सलाम BCR ते अनवरों लग भाई तो तुसी उन्हां दा भी साथ देना और नाल नाल रहना है, और मैनू दसन की जरूरत नहीं है, तुसी हमेशा उन्हां नाल ही हुंदे हो। और मेरा मैसेज आता जी तुहानू कि हमेशा अपने नालां दा ख्याल रखो, अपना संगियां साथियां दा ख्याल रखो, अपने रिश्तेदारां दा ख्याल रखो, भैणां भरावां दा, जितने भी तुहाडे मिलन जुलन वाले दोस्त यार जिन्हां नाल भी जिहड़ा भी तुहाडा जैसा भी तल्लक हैगा उहनां दा तुसी ख्याल रखो। और जनाब खासकर तुसी अपने हमसायां दा ख्याल रखो, और हमसायां दे बड़े हकूक हन और उन्हां दा बहुत तुसी ख्याल रखना जनाब। तो कोशिश करनी है कि तुहाडे वल्लों उन्हां कोई दुख तकलीफ परेशानी ना होवे, किसी नूं भी तुहानूं तुहाडे जनाब किसी गलबात तों तक उन्हां नूं किसी नूं दुख ना पहुँचे। और हमेशा अखलाक अच्छे अखलाक दा मज़ाक करो, हमेशा नाइसली बिहेव करो। तो मैनू जनाब तुसी दवो इजाज़त, इंशाल्लाह हुण मंगल दिन प्रोग्राम बाजगशी मेरी तुहाडी मुलाकात होएगी, तब तक मेरा और तुहाडा अल्लाह हाफिज़, अल्लाह निगबान, अल्लाह हामी नासर होवे। दे लड़ लगियां मेरे तो गम परे